السلام علیکم ناظرین، میں دانش جاوید ایک بار پھر آپ کا استقبال کرتا ہوں آپ کے ہر دل عزیز پروگرام حالات میں. آج کا ہمارا موضوع ہے خدمت خلق اور سیاست، یعنی سوشل ورک اور پولیٹکس. اور اس موضوع پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے ہیں جناب زید خالد پٹیل صاحب، مشہور اسلامی اسپیکر. زید بھائی، آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ناظرین، ہمارے دوسرے اسپیکر ہیں اسلم شیخ صاحب. شیخ صاحب مشہور سیاست دان ہیں، کانگریس کے لیڈر ہیں، اور ملاڈ علاقے سے ہمارے ایم ایل اے جناب اسلم شیخ صاحب. اسلم شیخ صاحب، میں آپ کا استقبال کرتا ہوں پروگرام میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکریہ آپ کا. دوستو، اس کے بعد ہمارے ساتھ ہیں معراج صدیقی صاحب. معراج صدیقی صاحب مہاراشٹر سماجوادی پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں اور نیشنل کنوینر ہیں مسلم انٹلیکچوئل فورم کے. معراج صاحب، آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ. آئیے باقاعدہ پروگرام کی شروعات کرتے ہیں اپنے پہلے سوال سے. اور میرا پہلا سوال، کیونکہ اسلم صاحب کا سیدھا سیدھا تعلق سیاست سے ہے، تو میرا پہلا سوال ان سے ہے کہ اسلم صاحب، یہ سیاست اور سوشل ورک میں کہیں کوئی فرق ہے؟ سوشل ورک سیاست سے جڑتا ہے نا. جہاں جہاں پہ ورلڈ میں ڈیموکریسی ہے اور آپ کو سیاست کرنی ہے یا سوشل ورک کرنا ہے، تو یہ دونوں کے کوآرڈینیشن بغیر ہوگا ہی نہیں. لوگوں کی خدمات کرنی ہو یا ان کو ان کی تکلیفوں سے باہر نکلنا ہو یا ان کو مدد کرنی ہو یا انہیں راہ دکھانی ہو، تو سیاست ہی ایک وہ فاؤنڈیشن ہے جس کے ذریعے جو ہے آپ لوگوں تک پہنچ سکتے. کیونکہ چاہے وہ نیچے لیول پہ ہو، چاہے کارپوریشن لیول پہ ہو، چاہے اسمبلی لیول پہ ہو، یا دیش کی سب سے بڑی پنچایت پارلیمنٹ ہے وہاں تک ہو، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ساری چیزیں جو ہیں خدمات کی، یہ سیاست سے جڑی. یقیناً ساری خدمات کے حوالے سے جتنی باتیں چیزیں ہیں وہ سیاست سے جڑی ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ پھر سوشل ورک کی ضرورت کیا ہے؟ سیاست نہ کر ہی رہا ہے. نہیں، سوشل ورک کمپلیٹ نہیں ہوگا جب تک سیاست اس میں نہ انوالو ہو. آپ سوشل ورک کر رہے ہیں، فار ایگزامپل میں آپ کو دینا چاہوں گا کہ ایک بچہ ہے جو ہمارے لوگوں میں بہت ساری چیزیں دیکھنے آتی ہیں کہ جب بچہ گھر میں پیدا ہوتا ہے. آج بھی ہمارے لوگوں میں کئی جگہوں پہ، گاؤں میں، شہر چھوڑ کے کئی دوسرے ڈسٹرکٹ میں جائیں گے تو بچہ جب گھر پہ پیدا ہوتا ہے تو اس کا برتھ سرٹیفکیٹ بناتے نہیں ہے. اب ایز اے سوشل ورک آپ کو سیاست کیسے کام آئے گی؟ اگر آپ سوشل ورک کر رہے ہیں اور آپ ایک جیتے ہوئے نمائندے ہیں یا کسی بورڈ میں ممبر ہیں، تو آپ انہیں گائیڈ کر سکتے ہیں کہ اس کو کس طریقے سے سرٹیفکیٹ بنانا ہے. کیونکہ وہ سیدھا سیدھا مہانگر پالیکا میں جا کے بولے گی میرا بچہ پیدا ہوا، مجھے سرٹیفکیٹ دو، تو اسے سرٹیفکیٹ نہیں ملے گا. تو اس کو گائیڈنس کرنے کے لیے ہر ایک اسٹیپ لگیں گے. اسے کورٹ میں جانا ہوگا، کورٹ سے ایک ایفیڈیفٹ بنانا ہوگا، پھر ایفیڈیفٹ بنا کے اس کو میونسپالٹی میں دینا ہوگا، میونسپالٹی کو چیلنج کرنا ہوگا کہ اگر بچہ گھر میں بھی پیدا ہوا تو یہ مہانگر پالیکا کی جواب داری ہے کہ اس کو رجسٹر کرنا. یہ ایک چھوٹا سا ایگزامپل میں نے آپ کو دیا. چلیے، اسی طریقے سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو سوشل ورک ہے، ایک سنگل فاؤنڈیشن آپ بتائیے جہاں سوشل ورک جو ہے وداؤٹ پولیٹیکل الائنس ہم کر سکتے ہیں. اسپرچل لیول پہ ہم کر سکتے ہیں. اگر ہمیں تقریر کرنا ہے یا ہماری مذہب کے بارے میں لوگوں کو جانا، تو وہاں پہ بھی آپ کو جو اسٹیج لگانا ہے وہاں پہ کہیں نہ کہیں آپ کو جو ہے پھر سوشل انٹرفیرنس لگے گا کہ وہاں پولیس پرمیشن لینا پڑے گا، اسٹیج پرمیشن لینا پڑے گا، ٹریفک پرمیشن لینا. تو بہرحال مسئلہ یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ دونوں کو کنیکٹیوٹی سائملٹینیسلی ساتھ میں کام کرنا. سوال کو میں دوسری طرح سے پوچھتا ہوں، اور وہ یہ کہ جب بحیثیت عام آدمی میرے سارے کام میرے ایم ایل اے اسلم صاحب سے یا ان کے آفس سے جا کے ہو جاتے ہیں، تو مجھے کسی این جی او کی ضرورت کیوں ہے؟ دیکھیے، آپ ایک چیز کو سمجھیے کہ ایک ممبر آف پارلیمنٹ وہ قریباً 20 لاکھ لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے. ایک ممبر آف اسمبلی جو ہوتا ہے وہ 3 لاکھ لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے. جب 3 لاکھوں کی کرتا ہے تو سمجھو 1.5 لاکھ جو ہوتے ہیں وہ وداؤٹ رجسٹرڈ ہوتے ہیں، یعنی 4.5 لاکھ لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے. اور کارپوریٹر جو ہوتا ہے قریباً 40,000 سے لے کے 65,000 کے بیچ میں کرتا ہے. اب مسئلہ یہ ہو جاتا ہے کہ ایک آدمی کتنے لوگوں تک پہنچ سکتا ہے یا کتنے لوگوں کو فائدہ دے سکتا ہے. تب یہ جو این جی اوز ٹائپ کے ہوں یا پولیٹیکل جو لوگ جیسے جڑے، جیسے معراج بھائی بیٹھے ہیں، تو یہ کہیں نہ کہیں تھوڑا تھوڑا ڈیوائڈ ہوتا ہے. کچھ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں ان کا جیسے نہیں ہوا تو ان کو جو ہے یہ این جی او کے مادھیم سے تھوڑی ہیلپ ہو جاتی ہے، ان کو سپورٹ ہو جاتی ہے، اور پولیٹیکل لوگوں کے مادھیم سے سپورٹ ہو جاتی ہے. تو اسی لیے یہ جو مور اینڈ مور جو چیزیں بنائی گئی ہیں، جیسے گورنمنٹ نے اے ایل ایم بنائی ہوئی ہے، ایک لوکل باڈی مینجمنٹ مہانگر پالیکا نے بنائی ہے، اور گورنمنٹ کی طرف سے کئی باڈیاں بنی ہیں تاکہ کام زیادہ ہے دیش کے اندر. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کی سنکھیا زیادہ ہے اور مین پاور کم ہے. ایڈمنسٹریٹو لیول پہ جتنی سنکھیا ہونی چاہیے، پھر چاہے پولیس کا ہو، چاہے مہانگر پالیکا کا ہو، چاہے کوئی بھی گورنمنٹ کا ہے، وہ سنکھیا کم ہی اور لوگ زیادہ ہیں. تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے سارے لوگوں تک کی فیسلٹی پہنچ نہیں پاتی. تو یہ الگ الگ ذریعہ ہے جو لوگوں کے مادھیم کو مدد کر سکے. ناظرین، ہمارے
मेहमान असलम शेख साहब का ख्याल है कि सियासत और एनजीओज एंड सोशल वर्क एक दूसरे के एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। आइए इस पे हम मेराज सिद्दीकी साहब की व्यूज लेते हैं। मेराज साहब, आपकी क्या राय है कि सियासत और सोशल वर्क एक दूसरे के लिए लाजिम और मलजूम है, या ये दो अलग चीजें हैं, या एक ही सिक्के के दो पहलू हैं? ये दो अलग चीजें नहीं है। असलम शेख साहब से मैं पूरी तरह मुत्तफिक हूँ कि एक ही सिक्के के दो रुख कह लीजिए या एक ही शोभा कह लीजिए, लेकिन इसमें सोशल वर्क जो है ख़िदमत खल्क थोड़ा वसी है। बल्कि यूं अगर हम समझें कि ख़िदमत खल्क के दायरे में सियासत भी आ जाती है। एक ज़माना था कि हम देख लीजिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये पुराने जितने भी बड़े बड़े सियासतदान जो लीडर्स थे, इनका जो बेस था वो ख़िदमत खल्क ही था। ख़िदमत खल्क के ज़रिए ही इन्होंने आवाम को अपने करीब किया, ख़िदमत खल्क के ज़रिए ही दिलों को जीता, दिलों पर राज किया और लोगों के कायद बने। जबकि यहाँ थोड़ा सी ऐसा हो गया है कि ज़माना ऐसा होता है कि लोग, बहुत सारे सियासी लोग, उसमें सारे लोग नहीं, इस्तिस्ना है, एक्सेप्शन आर देयर, लेकिन ज़्यादातर सियासी लोगों ने सियासत को कारोबार बना लिया है, इसे बिज़नेस बना लिया है। नतीजतन जो काम ख़िदमत खल्क के दायरे में आता था वो अब बिज़नेस के दायरे में आने लगा, और वो सियासतदान जो कभी कौमों की, स्टेट्स की, अपने इलाकों के नुमाइंदगी किया करते थे और जिनको लोग बहुत ज़्यादा एहतराम किया करते थे, बल्कि हमारे जो बरादरान वतन हैं उनमें तो बहुत सारे लीडर्स की पूजाएं तक होती थी, ये मकाम था। धीरे धीरे सियासतदानों ने जब इसको तिजारत बना लिया तो वो मकाम खोते चले गए। और आप देखिए, आप चले जाइए, आप पब्लिक में, जनता में चले जाइए, सियासत बोलिए, लीडर बोलिए, तो उसके लबों पर मुस्कुराहट आएगी, उसको लगेगा भाई सियासी आदमी मतलब लायक भरोसा नहीं, सियासी आदमी मतलब लायक भरोसा नहीं, सियासत को लोगों ने कारोबार बना लिया है। आइए जैद खालिद पटेल साहब के पास चलते हैं। जैद भाई, आपका और इस्लाम का क्या नज़रिया है, क्या सियासत कारोबार है या खिदमत खल्क है? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला अहलिहि वसहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। देखिए, हम ये देखते हैं कि इस्लाम ने तो ये सिखाया है कि मिसाल के तौर पर सही बुखारी की हदीस है कि सात है जो अल्लाह के अर्श के साय में होंगे। उसमें नंबर वन पे है एक आदिल हुक्मरान, जो एक बहुत ही इंसाफ के साथ कहीं पर रूल करता है, वो अल्लाह के अर्श के साये में होगा क़यामत के दिन, जिस दिन कोई साया नहीं होगा सिवाय अल्लाह के अर्श का साया। हम ये देखते हैं कि जब इस्लाम ने ये सिखाया कि अहब्बुल आमाली इल्लाह, सबसे पसंदीदा लोग अल्लाह के नज़दीक वो हैं जो अनफ़ाहुम लिन्नास, सबसे ज़्यादा बेनिफिट पहुँचाते हैं, तो इस्लाम ने इस चीज़ के अंदर जो असल बात है कि बेनिफिट पहुँचाना, कि फ़ायदा पहुँचा या नहीं पहुँचा, इस चीज़ को सबसे ज़्यादा अहमियत दी है, यानी कि उस चीज़ की सिंसियरिटी पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है कि वो खालिस अल्लाह के लिए हो। अब भले ही उसके अंदर हमें दुनियावी तौर पर जो जरिए इख्तियार करने पड़े, अलग अलग जगह पर अलग अलग सिस्टम्स होते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर डेमोक्रेसी का जो सिस्टम है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे असलम भाई ने बताया, अब ये सिस्टम के अंदर ये बात एक बिल्कुल मानी हुई बात है कि कोई सोशल वर्क ज़्यादा इफेक्टिव, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, ज़्यादा उसके इफेक्ट्स लोगों तक पहुँच पाएंगे अगर उसे पॉलिटिकल तौर पर भी सपोर्ट मिल जाए। लेकिन अगर ना भी मिले तो भी ये काम खुद अल्लाह के लिए है, इसके अंदर अल्लाह जरिए पैदा करता है, एक इंसान जरिए बेस्ट इख्तियार करे। और ये बात याद रखें कि सारे के सारे काम सिर्फ एक मकसद के लिए हो, कि जैसे एक काम बाहर सेम है, आउटसाइड उसका सेम है, एक शख्स कर रहा है ताकि उसका कोई बेनिफिट हो, एक शख्स कर रहा है ताकि अल्लाह उससे राजी हो जाए, तो यहां पर हम ये देखते हैं कि बहुत सारी इंट्रेंसिक डिफरेंसेज आ जाएंगे, बहुत सारे फर्क आ जाएंगे। इस्लाम ने सिंसियरिटी को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी। मिसाल के तौर पर कहीं कोई नहीं दिख रहा है, अब वहां मैं क्यों अच्छा काम करूं, कहीं पर कोई फायदा नहीं है, उस सिचुएशन में कोई क्यों करे। हर जगह, हर सिचुएशन, हर वक्त, कई बार ऐसा होता है कि बहुत ज़माने तक अच्छा करके फिर कुछ फ़ायदा नहीं मिलता है तो बहुत सारे लोग डिसहार्टन हो जाते हैं। हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसा तबका मिलता है जो कहते हैं मैं एक ज़माने में अच्छा काम किया करता था, फिर देखा करके कोई फ़ायदा नहीं होता है तो मैंने आखिर में छोड़ दिया ये सब काम करना। बहुत सारे लोग सोशल वर्क में होते हैं एक ज़माने में, बोले मैंने वो फ़लाँ ज़माने में बहुत सोशल वर्क किया है, फिर बोला कोई फ़ायदा नहीं होता है तो छोड़ दिया। लेकिन फ़ायदा होता है या नहीं होता है वो दुनिया के फैसले से हम नहीं देख सकते हैं, इसका फैसला तो सिर्फ क़यामत के दिन मिलेगा, जब एक इंसान अल्लाह के सामने खड़ा हो और उसे पता चले कि ये सारी छोटी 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 नेकियां हैं। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ला ताखिरन्ना शैय मिन अल मारूफ, कोई भी नेकी को हकीर मत समझो, चाहे अपने भाई को मुस्कुराते हुए मिल रहे हो। तो ये सारी सारी नेकियां तब जमा होगी। तो यहां ये होता है कि जब एक चीज सिंसियरिटी से होती है वो लॉन्ग रन तक एक इंसान कर सकता है, हर हालत में, हर वक्त पर, हर सिचुएशन में, हर किसी के साथ कर सकता है, चाहे कोई अपेरेंट फायदा दिख रहा हो या ना दिख रहा हो।
خوبصورت بات. میں اس سے پہلے کہ آپ سے یہ سوال پوچھوں کہ جو میری انڈرسٹینڈنگ آف اسلام ہے اس کی بنیاد سوشل ورک پہ ہے، یعنی اگر آپ نے راستے میں رکھا ہوا ایک چھوٹا سا پتھر بھی اٹھا کے ایک سائڈ میں رکھ دیا تو آپ نے بڑا نیکی کا کام کیا، اور سب سے چھوٹا سوشل ورک ہے شاید جو یہ اسلام میں ہوتا ہے. لیکن آج یہ سوشل ورک کی تعلیم مسلمانوں کے درمیان میں نظر نہیں آتی، کہاں چلی گئی؟ یہ سوال میں آپ سے کروں گا، لیکن اس سے پہلے میں اسلم بھائی کے پاس آنا چاہتا ہوں. اسلم شیخ صاحب، میرا سوال ہے آپ سے یہ کہ ایک زمانہ تھا، اگر ہم بایوگرافیز پڑھتے ہیں بڑے بڑے لیڈران کی، مہاتما گاندھی سے لے کے مولانا آزاد تک کی، اور حافظ محمد ابراہیم صاحب سے لے کے پنڈت نہرو تک، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سارے سیاستدان سوشل ورکر تھے. انہیں کسی این جی اوز کی، کسی کی ضرورت نہیں تھی، کوئی کارپوریٹ کی ضرورت نہیں تھی، کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، سوشل ورکر تھے. یعنی سیاستدان کا مطلب اس وقت سوشل ورکر ہی سمجھا جاتا تھا. لیکن آج کے زمانے میں آزادی کے 60-65 سال دور آ کے یہ سوشل ورک اور سیاست دو الگ الگ چیزیں کیوں نظر آنے لگی؟ اس میں دو چیزیں، بلکہ میں آپ کی بات شروع ہونے سے پہلے کہوں، ناظرین کو بھی بتاؤں، میرے کلیگ چینل سے جب اسلم بھائی کے پاس ان کے دفتر میں گئے، یہ سوال میرے دماغ میں کیوں آیا، اسی لیے آیا، گئے تو انہوں نے وہاں عالم یہ دیکھا کہ اس علاقے کے بہت سارے لوگ وہاں موجود ہیں اور اسلم صاحب ان کی چھوٹی اور بڑی پریشانیوں کو دور کر رہے ہیں. ایک ایم ایل اے جو تقریباً 4-4.5 لاکھ لوگوں کو ریپرزینٹ کرتا ہے، جن سے اگر وہ ملنے بھی بیٹھے تو 5 سال نکل جائیں، وہ ان لوگوں کی سمسیاؤں کو، ان لوگوں کی پریشانیوں کو سن رہا ہے اور دور کر رہا ہے جتنی اس کی استطاعت ہے. یہی سوشل ورک، یہی سوشل ورک شاید آزادی سے پہلے کے لیڈران کرتے رہے ہوں گے، یہی سوشل ورک آزادی کے بعد کے لیڈران کرتے رہے ہوں گے، لیکن ایسے لیڈران کا یا ایسی خدمات کا یا ایسی خدمت خلق کا فقدان یا کمی آج ہمارے سماج میں کیوں ہے، اور کسی این جی او یا کسی سوشل ورکر کی ہمیں ضرورت کیوں پڑی؟ دیکھیے، دو چیزیں ہیں آپ کے سوال کے اندر، کہ یہ پہلے جو نام آپ نے گنوایا، مولانا ابوالکلام آزاد ہو گئے، پنڈت جواہر لال نہرو ہو گئے، یا مہاتما گاندھی جی، بھگت سنگھ ہو گئے، ان کا اس وقت کا رول اور آج کے رول میں دو چیزیں ہیں. ان کا رول اس وقت سیاست مند اس لیے نہیں تھا کہ اس وقت ہمارا راج اس دیش پہ نہیں تھا، ہمارے اوپر جو ہے وہ برٹشرز کا راج تھا اور ہم لوگ آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے. جب آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے تب سیاسی طور پہ ہمارا کوئی وجود یہاں نہیں تھا اس دیش کے اندر. قریباً 100 سال سے زیادہ انگریزوں نے ہم پر حکومت کی، تو ہم نے جب ان کے خلاف ایک مہم چلائی پورے دیش میں، تو سارے مذہب کے لوگوں نے مل کے اس مہم کا ساتھ دیا اور آزادی تک آئے. جب آزادی آتی ہے تو یہی سوشل ورک جو کر رہے تھے، جب ڈیموکریسی کا استھاپنا ہوتا ہے تو یہی جو سوشل ورک کرتے تھے، یہی چل کے آگے ہمارے دیش کی نمائندگی کرے اور وہی لیڈر بنے، چاہے پرائم منسٹر کے طور پہ بنے، چاہے ممبر آف پارلیمنٹ کے طور پہ بنے، یا منسٹری طور پہ بنے. یعنی موضوع چینج ہوتا ہے حالات کے حساب سے. پہلے یہ سوشل ورکر جو تھے ان کو کسی پلیٹ فارم کی ضرورت نہیں تھی، لیکن جب سوشل ورک کا اس مہم کو جب ختم کرتے ہیں اور جب دیش کو ڈیولپ کرنا ہے اور جب دیش کو آگے لے جانا ہے، تو اس پوزیشن پہ آنا بھی ضروری تھا، پرائم منسٹر بننا بھی ضروری تھا، منسٹری بننا بھی ضروری تھا، ڈیموکریسی کو استھاپت کرنا بھی ضروری تھا. یہی لوگ آگے چل کے جو نیتا بنے. اور آج کے تاریخ میں جس طرح معراج بھائی نے بتایا، بالکل صحیح بات ہے کہ پولیٹیشنز کو جو ہے وہ دیکھنے کا نظریہ جو ہے اس دور پہ اور آج کے دور میں فرق ہو گیا. یہ تو آپ دیکھیں گے، اگر جس وقت خدا پاک نے دنیا بنائی اس سے پہلے ہی انہوں نے جنت اور دوزخ بنا دی. یعنی یہ بات طے تھی کہ اچھے اور برے انسان جب پیدا ہوں گے اسی وقت سے شروع ہوں گے. تو اسی طریقے سے ایک زمانہ تھا کہ بہت زیادہ لوگوں کی لائلٹی جو تھی وہ خدمات میں تھی. جیسے انہوں نے بتایا کہ بھائی اگر لوگ کام کرتے ہیں کہ جہاں پہ اسے لگتا ہے کہ یہاں اس کو بینیفٹ ہوگا اس لیے وہاں کام کرتا ہے، جہاں اسے لگتا ہے کہ اس کے بینیفٹ نہیں ہوگا وہاں وہ کام نہیں کرتا ہے، اور آخر میں وہ یہ سوچتا ہے کہ مجھے یہاں بینیفٹ نہیں ہوگا کر کے وہ کام چھوڑ دیتا ہے. جو یہ سوچتا ہے کہ میرے آخر میں یہاں کام نہیں ہوگا، کام چھوڑ دیتا ہے، وہ اپنی آخرت چھوڑ دیتا ہے. اگر وہ یہ سوچے کہ بھائی نہیں، مجھے یہ کام اس لیے کرنا ہے کہ مجھے جو ہے بندے کو راضی کرنے کے ساتھ ساتھ خدا کو راضی کرنا ہے. اب خدا کو راضی کرنے کا ذہن اگر لوگ لے کے چلیں گے تو خدا بھی راضی ہوگا اور بندہ بھی راضی ہوگا. اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے، کہ جس طریقے سے آپ کا سوال بھی تھا کہ کیوں ہمارے لوگوں کی سیاست کے اندر زیادہ ضرورتیں ہیں، کیوں؟ اس کا یہ ریزن ایک سب سے بڑا ہے کہ کوئی بھی کمیونٹی جب اوپر آتی ہے تو اس میں ان کے سماج کے لوگوں کا شیئر بہت بڑا ہوتا ہے، ان کا سے بہت بڑا ہوتا ہے. جیسے آپ کا لائر جو آپ کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اگر وہ لائر آپ کا صحیح نہیں ہو یا آپ کے پاس لائر ہی نہیں ہو، آپ کسی اور پہ ڈیپینڈ کرتا ہو، تو آپ کا کیس کتنا اچھا چل سکتا ہے یہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں. لیکن سیاست میں اگر آپ کے لوگ آتے ہیں، اپنے لوگ اس پلیٹ فارم پہ آتے ہیں، پھر چاہے این جی او کے مادھیم سے ہے، دو طریقے ہیں اس دیش میں لڑنے کے. ایک تو این جی او کے مادھیم سے لڑ سکتے ہیں، جیسے معراج بھائی ہیں جن کو پولیٹیکل کوئی ایمبیشیس نہیں ہے، میرے پرانے دوست ہیں. یعنی وہ ایک جو ہے وہ
पैरेलल तरीके से हम लोग दोनों काम कर रहे हैं। सोशल वर्कर ज्यादा है, सोशल वर्कर ज्यादा है। वो कह रहा हूँ कि वो सोशल वर्क से लोगों की खिदमत कर रहे हैं, मैं पॉलिटिकल से खिदमत कर रहा हूँ, तो दोनों जो है वो खिदमत खल्क का ही काम कर रहे हैं। अब दो तरीके की खिदमत खल्क, क्योंकि जो टॉपिक था तो मैंने वो बात निकली तो बता दूं कि दो तरीके के होते हैं, एक लोगों को फायदा पहुंचाना, एक लोगों की तकलीफें दूर करना, एक लोगों की समस्याओं से उलझना, एक लोगों को परेशानी से दूर निकालना, ये खिदमत खल्क भी हो गया। उसी तरीके से हमारे इस्लाम का प्रचार करना, खुदा ने अलग अलग फील्ड में अलग अलग लोगों को इसलिए काबिज किया हुआ ताकि ये सारे लोग मिलके जो सही तरीके के रास्ता, जो आम लोग हैं, जहाँ पे आज भी हमारी जो कौम है इसमें कोई दो राय नहीं है कि आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद भी एजुकेशन लेवल में बहुत ज्यादा पीछे हैं, आज भी बहुत ज्यादा पीछे। असलम भाई, बीच में टोक रहा हूँ मैं आपको, इस हवाले से मैं सवाल करूंगा, आपके पास आऊंगा। जो मेरा सवाल था, अगेन मैं उस सवाल की एक ब्रांच आप तक वापस लाता हूँ। आपने कहा कि आज़ादी से पहले सियासत नहीं थी और एक सबका मिलकर गोल था कि हिंदुस्तान को आज़ाद कराना है, लेकिन थोड़ा सा मेरी जो अंडरस्टैंडिंग ऑफ पॉलिटिक्स है, बीइंग स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स, कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पास होने के बाद 1935-36 में हिंदुस्तान में पहली सरकार बनी हिंदुस्तानियों की, जिसमें बड़ी सियासत हुई, जिसमें पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर ने पहली बार बीइंग फाइनेंस मिनिस्टर बजट पेश किया पार्लियामेंट में, जिसकी मुखालफत हुई, जो हमें कोर्सेज में यहाँ हिंदुस्तान में 1985 तक पढ़ाया जाता रहा। या कांग्रेस की अपनी सियासत, या कांग्रेस और लीग की सियासत, या हिंदुस्तान आज़ाद होने के बाद महात्मा गांधी का सिर्फ राष्ट्रीय पिता बन जाना, कोई गवर्नर जनरल की पोस्ट नहीं लेना, कोई प्रेसिडेंट की पोस्ट नहीं लेना, कोई प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट नहीं लेना, ये सियासत से दूरी रखते हुए या सियासत से कुर्बत रखते हुए खिदमत खल्क नहीं था तो और क्या था, सोशल वर्क नहीं था तो और क्या था। सिर्फ मैं जानना ये चाहता हूँ कि उस जमाने के जो लीडरान थे, जो लीडर होने के साथ साथ सोशल वर्कर भी थे बहुत बड़े, वो फुकदान आज के आम सियासतदान में क्यों उसकी कमी पाई जाती है? देखिए, आपके जो सवाल है उसमें खुद उसका जवाब है कि उस वक्त जो माहौल क्रिएट हुआ इस देश में, उसके कुछ सालों बाद ही देश में पार्टीशन हो गया। तो यही जो सोशल वर्क जो कर रहे थे, जो देश को आज़ाद करने के लिए कंधे से कंधा मिला के जब चल रहे थे, तो जब एक चीज़ हासिल हो गई आजादी, उस वक्त भी सियासत कर रहे थे exactly. भाई उस वक्त भी सियासत कर रहे थे exactly. उस वक्त भी पोस्ट को लेके झगड़े थे, चाहे मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट हो, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट हो, कुछ उस वक्त भी बड़ी सियासतें थी, मारामारी थी, कौन कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनेगा, कौन लीग का सदर बनेगा। मैं आपसे पूरी तरह से सहमत हूँ, लेकिन पहले आपने कहा था, आपका सवाल इस तरह का था कि ये सारे लोग जो है कभी सियासत नहीं कर रहे थे, सिर्फ खिदमत खल्क कर रहे थे, इससे पहले आपने कहा था। तब मैंने कहा था कि उस वक्त डेमोक्रेसी नहीं थी, इसलिए सबका गोल एक था कि हमें सबसे पहले देश को अंग्रेजों से छुटकारा करना। जी जी जी। छुटकारा होते ही फिर ऑटोमेटिकली जो है लीडरशिप की बात आती है, ऐसा नहीं करते तो वैसा हो जाता, ये एक बोलने का ही बात होती है। अगर महात्मा गांधी जी ने उस वक्त एक अपना डिसीजन लिया होता तो शायद हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो है अलग नहीं होता। अगर उस वक्त उन्होंने एक कॉल लिया होता कि भाई ठीक है, दो जन लोगों में विवाद है तो मैं खुद बन जाता हूं, तो हो सकता है शायद हिंदुस्तान और पाकिस्तान अलग नहीं हुआ था। तो जो होता है, जो घटना घटती है, उसको तो घटना ही होता है, लेकिन उसके बाद ये बहुत सारी बातें आती है। महात्मा गांधी जी ने बहुत ही अग्रेसिव तौर से उन्होंने लीडरशिप ली, अगर लीडरशिप नहीं लेते, वो कॉल नहीं लेते, तो लाखों लोग उनके पीछे जो है डांडी मार्च नहीं करते, नमक के लिए इतना बड़ा आंदोलन नहीं करते, लाखों लोग जो है एक जगह इकट्ठा होकर जो है अपनी जान की कुर्बानियां नहीं देते। लीडरशिप तो किया था उन्होंने, यानी पॉलिटिकल का एक बेस तो था, फ्री इंडिया मूवमेंट एक पॉलिटिकल बेस ही था। तो ये बिल्कुल मेरे हिसाब से ठीक नहीं होगा कि उसमें सियासत नहीं थी, सियासत ही तो थी वो। नहीं, बिल्कुल थी। आप जो आजादी लिया है वो आपने जंग के माध्यम से नहीं लिया, सियासत और डेमोक्रेसी के माध्यम से लिया है। आपने ना तो तलवारें चलाई, आपने ना तो गोली चलाई, ना आपने तोप चलाई। जो डेमोक्रेसी का एक अपने पास हथियार था, उस हथियार के माध्यम से ही हम लोगों ने अंग्रेजों से लड़ा और पूरे प्रेशर लाया वर्ल्ड यूएन का, और उसके तहत हमें ये आजादी मिली। सियासत वो हथियार था जिसके जरिए हमें आजादी मिली। असलम भाई बड़ी अच्छी अच्छी बातें हमको बता रहे। मिराज भाई, मैंने पढ़ा डॉक्टर अंबेडकर की किताब में, डॉक्टर अंबेडकर से किसी ने पूछा कि हिंदुस्तान का राष्ट्रपिता तो आपको होना चाहिए था, गरीबों के मसीहा तो आप थे, फिर महात्मा गांधी कैसे हो गए? तो उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ये लिखा है कि मुझसे गलती ये हुई कि मैंने सूट पहन लिया, और गांधी जी ने अच्छा काम ये किया कि जो साउथ अफ्रीका से आए थे कि उन्होंने सूट उतार के धोती पहन ली और आम आवाम के दरमियान चले गए, यानी खिदमत खल्क में लग गए। अब इस खिदमत खल्क को लेके और सियासत को लेके गुजरे हुए कल के लीडरान, गुजरे हुए कल के सियासतदान और आज के सियासतदान में क्या फर्क देखते हैं? बेसिक फर्क नीयत का है। पिछले जो सियासतदान थे, चाहे जिस कम्युनिटी या जिस सेक्ट या जिस जात धर्म के ताल्लुक रखने वाले, तो उनकी नीयत साफ थी,
उनका गोल साफ था, उनका मकसद सामने था। मकसद ये था कि किसी तरह इस मुल्क को अंग्रेजों के चंगुल से आज़ाद कराया जाए और इस मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन किया जाए। इस्तेहसाल, जो एक्सप्लॉयटेशन अंग्रेजी हुकूमत कर रही थी, उसको ख़त्म करके एक साफ सुथरा मुल्क जिसमें सारे लोगों का आज़ादी हो, सारे लोगों के हकूक की अदायगी हो सके, ये हो सके। लेकिन जब आज़ादी मिल गई तो कुछ दिनों तक पुराने लोग इस रास्ते पर गामजन ज़रूर रहे, लेकिन जैसे जैसे माहौल तेज़ बदलता गया तो लोगों ने अपने मकासद बदलने शुरू कर दिए। पहले सियासत का ये मकसद हुआ करता था खिदमत खल्क, असल में मुल्क की तरक्की, माशी तरक्की, तालीमी तरक्की, इक्तसादी तरक्की, तमाम तरक्कियाँ, लोगों की खुशहाली, ये तमाम। लेकिन धीरे धीरे लोगों का फोकस, कैमरा जो टर्न होके उनके अपनी साथ, अपने ख़ानदान, अपना करियर, अपनी सोसाइटी, अपनी कम्युनिटी पर आ गया। जहाँ ये आया वहीं से खराबियाँ आना शुरू की। फिर लोगों ने वोट बैंक बनाने शुरू किए, लोगों ने वोटिंग पॉलिटिक्स शुरू की, लोगों ने वोट के ज़रिए कम्युनिटियों का, जातियों का, धर्मों का, मजहबों का इस्तेहसाल शुरू किया। और नतीजतन हम आज देख रहे हैं कि एक नफ़रत की सियासत पूरे मुल्क में फैल रही है। वो मुल्क जो मुख्तलिफ फूलों का गुलदस्ता था, जहाँ हिंदू थे, दलित थे, मुसलमान थे, OBC, ST, SC, सारे लोगों ने मिलकर आज़ादी की जंग को लड़ा, आज़ादी हासिल की, उसके बाद ये फट गए, टुकड़े टुकड़े हो गए। और आज ये आलम हो गया है, पहले साथ कि मेरा फ़ायदा हो जाए सियासत से, मुझे क्या फ़ायदा मिलेगा, एक कारपोरेटर, एक MLA और एक MP यही सोचता। सारे लोग ऐसे नहीं हैं, लेकिन अक्सरियत इनकी ऐसी हो गई। बहुत सारे लोग अच्छे लोग हैं, आज भी खिदमत करते हैं, आज भी वो लोग कारोबार नहीं समझते हैं सियासत को, लेकिन ज़्यादातर लोग इसको कारोबार समझने लग गए हैं। एक बात बीच में आपने कही थी NGOs वाली, वो थोड़ा सी मैं बता दूं कि देखिए क्या होता है कि जब काम फैलता है तो हैंड्स की ज़रूरत पड़ती है। पहले ये होता था कि जैसा आज़ादी से पहले जो मामला था, मैं बीच में रोकूं, मैं NGOs बड़ा टॉपिक है और मैं आपके पास आऊँगा, मैं डिटेल में हम तीनों से डिस्कस करना चाहता हूँ। उससे पहले मैं जैद भाई की तरफ आता हूँ। बहुत अच्छी बात अभी मेराज भाई ने कही कि सियासत जो है उसमें नफरत और उसमें सेल्फ सेंटर्ड होना, अपना फ़ायदा सोचना, उसने कहीं ना कहीं खिदमत खल्क के जज्बे को कमज़ोर किया है। जैद भाई, मैंने आपसे पहले सवाल पूछा था, अब उस सवाल पे वापस आता हूँ कि ये जो खिदमत खल्क है ये तो इस्लाम का सबसे पहले शेवा है, जहाँ इस्लाम जो ये सिखाता है कि आप तब तक खाना ना खाएं जब तक आप अपने पड़ोस में ये प्योर ना कर लें कि उसने खाना खाया कि नहीं खाया, ख्वाह वो आपका भाई हो ना हो, हम मजहब हो ना हो, लेकिन आप ये इंश्योर कर लें, ये खिदमत खल्क है। आप राह में पड़ा पत्थर उठा के एक तरफ रख दें, ये खिदमत खल्क है। कहीं आप नाबीना शख्स को देखें उसे रास्ता क्रॉस करा दें, ये खिदमत खल्क है। तो ये सब बुनियादी ड्यूटीज़ हैं इस्लाम में, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग ऑफ इस्लाम है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। तो ये मुसलमानों का शेवा था, ये मुसलमानों से छिन के दूसरे लोगों के पास कैसे चला गया? आज मुसलमान सोशल वर्क करने की बजाय उसे सोशल वर्क किए जाने की जरूरत पड़ रही है उसके साथ, ऐसा क्यों, कहाँ क्या कमी आई? देखिए, बहुत अहम बात यहाँ ये है कि जिस तरह मुसलमान इस्लाम से दूर हुए, दीन से दूर हुए, अमल से दूर हुए, ईमान से दूर हुए, नमाज से दूर हुए, कुरान से दूर हुए, साथ साथ में खिदमत खल्क से भी दूर हो गए। तो यहाँ बात यह है कि इस्लाम ने तो वो विज़न दिया है कि इंडिविजुअल लेवल से लेकर, इंस्टीट्यूशनल लेवल से लेकर, पॉलिटिकल लेवल तक हर इंसान की ड्यूटीज़ है। तो जैसे मिसाल के तौर पे एक शख्स रास्ता चल रहा है और वो देखता है कि कोई संकट है, कोई प्रॉब्लम है, पेड़ रास्ते को रोका हुआ है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सही मुस्लिम में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने देखा उस शख्स को कि वो जन्नत में घूम रहा था जिसने रास्ते से पेड़ को काट करके हटाया, जो ब्लॉक था, रोड ब्लॉक था, सोशल वर्क, किसी ने नहीं देखा लेकिन अल्लाह ने देखा। तो जैसे इस्लाम ने ये सिखाया है कि हर लेवल पर लोगों की जिम्मेदारी है। मिसाल के तौर पर बहुत खतरनाक हदीस बताने वाला हूँ, सुनन अबू दाऊद में है और सुनन तिर्मिदी में सही सनद से है। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो शख्स जिसे अल्लाह ताला जिम्मेदार बनाता है और लोगों के ऊपर जिम्मेदार बनाता है और वो लोगों के लिए अवेलेबल नहीं होता उनके मसाइल को सॉल्व करने के लिए, तो अल्लाह उसके लिए दरवाजे को बंद कर देगा अपनी रहमत के। तो अल्लाह के रहमत के दरवाजे उस शख्स के लिए बंद हो जाएंगे, यानी ये एक वार्निंग है उस शख्स के लिए। कहाँ रिवॉर्ड भी है कि अर्श का साया भी मिलने का चांस है, लेकिन साथ साथ में उसके अंदर खतरनाक बात भी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक शख्स 10 आदमी पे अमीर है, वो सिर्फ 10 आदमी पे रूल कर रहा है, लेकिन अगर वो उनकी नीड्स पूरा नहीं करता तो क़यामत के दिन आएगा उसके हाथ उसकी गर्दन के ऊपर शैकल्स पूरे बांधे हुए होंगे, तो ये उसकी सजा होगी, यानी ये एक वार्निंग भी है। अब यहाँ क्या बात है कि हम सब अगर एक नजरिया रखें कि एक का टेंशन ले लें, अल्लाह ताला का, किसी और का नहीं। जैसे एक इंसान सारों का टेंशन नहीं ले सकता, हम एक मिसाल देखें कि एक शख्स है, एक कंपनी में काम कर रहा है जहां उसका एक बॉस है और एक है जहां 10 बॉसेस हैं और 10 बॉस की उसको बात सुनना पड़ता है,
तो उसे 10 को खुश करना है उसे बहुत ज्यादा टेंशन लेना पड़ेगा, जिसको 1 को खुश करना है उसे 1 का टेंशन लेना है। हम ये ना सोचें कि फला लोग क्या कहेंगे, फला क्या कहेंगे, फला देख रहे हैं, फला क्या है। हम ये देखें अल्लाह देख रहा है, फिनिश। अल्लाह खुश है तो बिल्कुल सही बात है कि अल्लाह लोगों के दिलों को भी कंट्रोल करता है, और लोगों के दिलों को मायल कर देना वो अल्लाह के लिए कोई मुश्किल बात नहीं है, और अल्लाह ताला वो चीज़ देता है। और यकीनन ये सब जो उरूज और जवाल है ये अल्लाह ताला की ही तरफ से है, उसकी ही मर्जी से हो रहा है। तो यकीनन हमारी ड्यूटी थी कि हम दुनिया के इंसानों तक पहुँचाएँ। बट आज बहुत सैड बात है कि बिल्कुल सही फ्रेज आपकी ज़ुबान से निकला कि हमें उल्टा सोशल वर्क की ज़रूरत पड़ गई। हम कई बार जाके कहते हैं कि कोई हमारे लिए कुछ क्यों नहीं करता, हालांकि हम करने वाले हैं। इस्लाम ने तो ये सिखाया कि यू हैव टू बी द वन हु इज़ गिविंग, हाथ देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से ज़्यादा बेहतर होता है। तो हमें सोचना है कि हम कैसे लोगों को बेनिफिट पहुंचा सकते हैं, हम फ़ायदा कैसे पहुंचा सकते हैं, इन व्हाट वे। तो बात यहाँ ये है कि ज़िंदगी के अंदर डिफ़िकल्ट टाइम्स आते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन परखता है, और उसने ये वादा भी किया है कि जो उसके रास्ते में चलेंगे अल्लाह उनके लिए रास्ते खोल देगा, हमवार कर देगा वहाँ से जहाँ से वो सोच भी नहीं सकते हैं। तो फैक्ट ये है कि अल्लाह की मदद भी आएगी, और हम मुसलमानों को ये रियलाइज़ करना है कि हमारा दीन सिर्फ हमारी मस्जिद तक नहीं, हमारा दीन सिर्फ हमारी नमाजों तक नहीं, बल्कि एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट ये खिदमत खल्क का एस्पेक्ट है इस्लाम में, जिससे इतनी सारी नेकियां कमाई जा सकती है जो कोई शख्स इमेजिन नहीं कर सकता। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि बेस्ट आदमी कौन है, कहा कि अनफाहुम लिन्नास, सबसे ज्यादा जो बेनिफिशियल होता है वही अल्लाह के नज़दीक सबसे ज्यादा महबूब भी होता है। बहुत खूबसूरत बातें जैद भाई ने हमको बताई। इस्लाम आपसे ये नहीं चाहता कि आप सिर्फ मस्जिदों तक या जानवाजों तक महदूद होकर रह जाए, बल्कि अपनी आम जिंदगी में खिदमत खल्क को इसी तरह शामिल कर लें जिस तरह आप दूसरी इबादत को रखते हैं, तब आपके मुसलमान होने का हक पूरा होगा। नाज़रीन आइए असलम भाई के पास चलते हैं और असलम भाई से हम जानने की कोशिश करते हैं। असलम भाई, ये एनजीओज होते क्या है? इनफैक्ट मैं चाहता हूँ कि आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं। हम आमतौर पर सुनते हैं एनजीओ फला एनजीओ की फला लीडर फला एनजीओ ने ये किया ये किया, ये एनजीओज हैं क्या? इनफैक्ट देखिए दो चीज़ें हैं, एक होती है गवर्नमेंट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी एनजीओ मींस नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, जिससे जो एक सिस्टम है हमारे इस देश के अंदर, ये सिस्टम से इनका कोई कनेक्शन नहीं होता है, ये सिस्टम से इनकी कोई लेन देन या पगार या इस तरीके की कोई तालमेल नहीं होती है, और इनका काम होता है कि एक वॉच डॉग की तरह जो सिस्टम काम कर रहा है उसके ऊपर नज़र रखना, या सिस्टम से कहीं लैप्सिस हो रही है उसको सही करवाना। यानी बेसिकली जो काम एक सियासतमंद जो करते हैं उसका ही एक पैरेलल वर्जन है, मतलब मॉरल एंड सोशल पॉलिसी, मॉरलिंग समझो एकदम पूरी अच्छे तरीके से वही है। लेकिन जिस तरीके से मिराज भाई ने बताया कि आज जो स्टेटस है वो पॉलिटिशियंस का बहुत ज्यादा गिरा हुआ है, उसमें मैं बिल्कुल उनसे अग्री करता हूँ, उसमें कोई दो मत नहीं। क्योंकि जिस तरीके से आज मीडिया एक्टिव हुआ है तो सारी चीजें एक्सपोज होने लगी है। उस वक्त एक मीडिया नहीं एक था, एक आदमी एक रेडियो लेके अपने गांव में बैठता था तो पूरा गांव उसको सुनता था। आज घर घर के अंदर जो है वो मीडिया पहुंची हुई है, और जैसे भाई साहब ने बताया एकदम सही है कि मुसलमान कमज़ोर और पीछे क्यों रह गया, वो सबसे बड़ा ही उन्होंने उसका उदाहरण दे दिया कि उसने इस्लाम को छोड़ दिया, इस्लाम की सबक को छोड़ दिया। इस्लाम क्या सिखाता है, जो आज हम देख रहे हैं वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त पेशनगोई कर दी थी। एक भी चीज़ आज जो हो रही है उसकी पेशन गोई नहीं हुई होगी वो मुझे बोलिए, मैं उसके ऊपर 4 घंटा डिबेट करने के लिए तैयार। छोटी सी छोटी चीज़ के घर घर में जो नाच गानों से लेके आदमी जो हवाई पे जाएगा चांद पे जाएगा, ये सारी पेशन गोइयाँ जो है कई सौ साल पहले हुई है। आज जो हाथ देने वाले थे वो लेने वाले क्यों हो गए, क्योंकि हम वो देने वाले की सफ़ों को छोड़ के लेने वालों की सफ़ों में चले गए। हम हमारी तवारीख घूम गए, हमारी हदीसें भूल गए, हमें कुरान शरीफ मैं किस तरीके को एक मुसलमान को चलना चाहिए वो सारी चीज़ें भूल गए। एक पड़ोसी को खिलाने के बाद हमें खाना है वो चीज़ें हम भूल गए। हमने बड़ी बड़ी मस्जिदें तो बना दी लेकिन आज सिर्फ जुमा की 2 रकात तक का जो है वो महदूद रह गई है। उसके बाद अगर आप जाओगे तो आप हार्डली 10% लोगों को पाएंगे। तो इसीलिए जो एजुकेशन लेवल का मैंने आपको बताया था कि वही कौम तरक्की करती है। और आज आपको पता होगा कि इस्लाम में कहा गया तिजारत करिए, ये उस वक्त जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड आज आए हैं ना, ये तो इस्लाम जब बना उस वक्त कहा कि भाई आप बहुत अच्छी बात की आपने, बहुत अच्छी। कॉर्पोरेट वर्ल्ड को तो उसी वक्त स्थापित हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिया था जब इसका कोई इमेजिनेशन नहीं था, कोई दूर तक का कोई फर्श से लेके चांद तक का इसका कोई इमेजिनेशन था। तो वही चीजें आज जो उन्होंने राह बताई थी वो हम उस राह पे नहीं चले, उस राह को जो लोगों ने पकड़ा वो तरक्की करे जा रहे हैं। कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जो लोग हैं आज, हमारे सो कॉल्ड बहुत कम लोग हैं, नहीं के बराबर हैं समझो। आज अगर
10 या 15 जो लिस्ट ली जाएगी बिलियनर्स लोगों की, उसमें हमारा कोई एक भी नहीं है, डेफिनेटली नहीं है। इसलिए कि हमने कहीं ना कहीं वो चीज़ को पकड़ा नहीं, सही तरीके से गए नहीं। एकदम सही कहा कि हम अगर उस तरीके से होते और हम सिर्फ हमारा रिलीजन को सही तरीके से फॉलो करें, दीन और दुनिया दोनों में हम इंशाल्लाह जो है वसी बन। अगर हम अपने रिलीजन अपने अपने मजहब को ठीक तरह से फॉलो करें तो दीन और दुनिया दोनों में कहीं कोई कमी कोई फर्क ना रहे। मस्जिद तो बना ली शब भर में, ईमा की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी था, बरसों में नमाजी बन ना सका। तो मन के इस पाप को धोना है, मन के अंदर जमे हुए पाप के इस मैल को निकालना है और अपने मजहब को ठीक से समझना है और उस पर चलना है, हमारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। आइए मेराज भाई से पूछते हैं कि मेराज भाई, आप आज के ज़माने में, आज के माहौल में एनजीओज का क्या रोल पाते हैं? ठीक है, आज के ज़माने में एनजीओज का बहुत बड़ा रोल है। लोग ज़्यादा हो गए हैं, काम ज़्यादा हो गया है और सियासतदान मतलब प्रस्त हो गए हैं, मौका प्रस्त हो गए हैं, अपॉर्चुनिस्ट हो गए हैं। तो एक एमएलए, एक कारपोरेटर, एक एमपी चुन के आने के बाद जितनी तवज्जो और ईमानदारी के साथ लोगों की खिदमत किया करता था, उसमें जितनी कमी आई तो गैप हो गया। तो जब हमारे आपके जैसे बहुत सारे लोगों ने महसूस किया तो एनजीओज बनाई और एनजीओज के थ्रू काम करना शुरू किया। उसमें दो तीन तरह के काम होते हैं, एक तो वो इन्फॉर्मेशन, वो लोगों के फ़ायदे की स्कीम्स जो गवर्नमेंट बनाती है, वो सरकारी नौकर जो है वो पूरी ईमानदारी से लोगों के पास नहीं पहुंचाते हैं। नतीजतन आपने देखा होगा बहुत सारे फंड्स बनते हैं, असलम शेख साहब जानते होंगे, और वो इस्तेमाल ना होने की वजह से लैप्स हो जाते हैं, पड़े रहते हैं, लैप्स हो जाते हैं, उसमें खुर्दबुर्द होती है, उसका मिसयूज होता है। तो ये एनजीओ लोगों तक इसको इन्फॉर्म करती हैं कि ये स्कीमें हैं, आप ऐसे ऐसे फ़ायदा उठा सकते हैं ये काम करके, ये काम करके, ये काम करके। उसके अलावा स्कूल बनाने का काम, कॉलेजेस बनाने का काम, और तीसरी बात जो असलम साहब ने कही वॉच डॉग का, कि कुछ गवर्नमेंट की स्कीमें ऐसी आई जो अवामुन नास के लिए, जनता के लिए नुकसानदेह हों, तो उनके लिए वो लोग अवेयरनेस प्रोग्राम चलाते हैं, लोगों तक बताते हैं कि भाई ये काम गलत हो रहा है। उसके लिए फिर बहुत सारे जो जमहूरी तरीके हैं, मोर्चा, धरना, मेमोरेंडम, एक्स वाई जेड सब करते हैं। तो ये फ़र्क होता है एनजीओज में, और इसीलिए आज एनजीओज का भी चलन, ये बात अलग है कि एनजीओज में भी खराबियां आना शुरू हो गई। मैं इस पे आने वाला था। देखिए ऐसा है, जब खराबी आती है किसी मुल्क में, जब खराबी आना शुरू होती है तो उसके असरात नीचे से ऊपर तक और ऊपर से नीचे तक सबको मुतासर करते हैं। मिराज भाई, ये खराबी से आपकी क्या मुराद है? क्या खराबी से मुराद, अव्वल चीज ईमानदारी, कि आपको जो जिम्मेदारी दी गई है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है, वो पूरा न करते हुए आप दूसरे काम में लग गए, अपनी जात के लिए लग गए, अपनी कम्युनिटी के लिए सिर्फ लग गए। एक मिनट, मैं आपके पास वापस आता हूँ। जैद भाई, अपनी जात के लिए कुछ करना, अपनी जात पे लग जाना, मेराज सिद्दीकी साहब की गुफ्तगू से बहुत अच्छी बात निकली। सिर्फ अपनी जात के लिए, हाँ, सिर्फ, चलिए यूं कह लीजिए, सिर्फ अपनी जात के लिए लग जाना कोई बुरी बात? देखिए, कोई एक इंसान है जो बिजनेस कर रहा है खुद के लिए, वो बिजनेस कर रहा है, लेकिन जहाँ पे जो काम अल्लाह के लिए होता है वो काम के अंदर अल्लाह के लिए रहने देना है। जैसे नमाज कोई पढ़ रहा है तो अल्लाह के लिए, उसके अंदर कोई और मकसद ना हो। अब यहाँ ये बात है कि मिसाल के तौर पर पॉलिटिकल तौर पर एक पॉलिटिशियन है जो कई लोगों के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है। हमें यह समझना है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियतों पर है। अब एक पॉलिटिशियन है जो सिंसियरली अल्लाह के लिए कर रहा है और लोगों को बेनिफिट पहुँच रहा है, अल्लाह ताला उसे दुनिया में भी नवाज रहा है, आखिरत का भी उसका जखीरा जमा हो रहा है। लेकिन एक दूसरा पॉलिटिशियन है जो ये नहीं सोचता है कि अल्लाह के लिए है, ही इज़ नॉट बॉदर्ड, उसे ये चाहिए बस मैं सामने करूँ ताकि पर्टिकुलर मेरे वोट्स जमा हो जाए। हम जानते हैं कि ये इनसिंसियरिटी दिखती कैसे है, जब पॉलिटिशियन सिर्फ इलेक्शन टाइम पे दिखाई दें तो पता चल जाता है कि ये सिंसियर नहीं है, पब्लिक भी समझती है बात। तो मान लीजिए जैसे मिसाल के तौर पर जो एरियाज में कहीं कोई क्रेडिट नहीं मिलने वाला है, वहाँ पे काम करने में अगर किसी को इंटरेस्ट ना हो, तो ये पता चलता है कि यहाँ अगर अल्लाह के लिए होता तो इम्पोर्टेंस ऑफ प्रायोरिटी, अहमियत जहाँ ज़्यादा है, जहाँ ज़्यादा फ़ायदा पहुँच सकता है, जहाँ वोट्स ज़्यादा मिल सकते हैं, वो पर्टिकुलर प्रायोरिटी है या अल्लाह के लिए करना ज़्यादा प्रायोरिटी। लेकिन हम ये देखते हैं कि कई बार ऐसा होता है कि आउटसाइड सेम होगा लेकिन अंदर की नीयत की बात होगी। मतलब एक सेम काम एक शख्स गलत नीयत से भी कर सकता है और एक शख्स अच्छी नीयत से भी कर सकता है। अब हम ये देखते हैं कि आज हम लोग अगर रियली चाह रहे हैं और अगर ये जो डिस्कशन हो रहा है, ये डिस्कशन से हम चाहते हैं कि एक अच्छा रिजल्ट पैदा हो, तो मैं ये समझता हूँ कि हम लोगों से अपील करें और सब आवाम से, लोगों से, यहाँ तक आगे पॉलिटिशियन से, कि हम सबको अपनी नीयत को खालिस अल्लाह के लिए करना है। क्यों? क्योंकि हाथ दिए हुए अल्लाह के, माल दिया हुआ अल्लाह का, पोजीशन दी हुई अल्लाह की, ताकत दिया हुआ अल्लाह की, तमाम चीज़ें दी हुई जब अल्लाह की है तो अल्लाह ताला वापस भी लेगा और इंसानों को हिसाब देना होगा, इंसानों को अल्लाह के सामने यकीनन
खड़ा होना पड़ेगा। तो तब ये देखें कि कई बार ऐसा होता है कि मिसाल के तौर पर बहुत सारे एनजीओज होते हैं, बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स होते हैं, उनका एक मकसद जैसे मिसाल के तौर पर किसी का ये है कि मेरा नाम हो जाए या किसी का ये हो कि मेरी फ़ोटो बोर्ड पे आ जाए, तो वो चीज़ प्रायोरिटी ना बने बल्कि ये हो कि अल्लाह ताला के नज़दीक मुझे क़यामत के दिन जब मैं खड़ा रहूं तो एक ऐसा अमल हो जाए जो मुझे आखिर में बचा ले, एक ऐसी चीज़ हो जो तराजू में एक वज़न बन जाए जिससे कि मैं अपनी ज़िंदगी के मकसद को पाने में कामयाब हो जाऊं और फेलियर वाले लोगों की लिस्ट में नहीं बल्कि कामयाब लोगों की लिस्ट में मेरा नाम आ जाए। तो ये सिंसियरिटी रूट से जब तक नहीं आएगी ना, तो तब तक आप जो बात कर रहे हो, जो आप बात लैमेंट कर रहे थे कि पास के ज़माने में और अभी के ज़माने में, तो हम देखते हैं कि जैसे ज़माना आगे बढ़ रहा है तो बुराई भी जैसे एक लेवल आगे बढ़ती दिख रही है। पता नहीं आगे के ज़माने और दौर में और कितनी बुराइयाँ आगे बढ़ेगी, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हम सोल्यूशन का हिस्सा बने तो हम सबके लिए ज़रूरी है कि हम अपनी नीयतों को और इंटेंशंस को और कनेक्शन को सिर्फ अल्लाह के साथ कर दें, और जब वो होगा तो तब रियल सोशल वर्क स्टार्ट होगा और रियल पॉलिटिकल बेनिफिट लोगों तक पहुंचेगा। राइट, जब जब हम लोग अपनी डीड, अपनी विल, अपनी अकाउंटेबिलिटी ऑलमाइटी अल्लाह रब्बुल इज्जत के हवाले कर देंगे तब ये अच्छाइयां पैदा होंगी जिनके हम ख्वाब देखते हैं। आइए इस गुफ्तगू को एक नया मोड़ देते हैं। आमतौर पर जब सियासत और खिदमत खल्क पे बात होती है तो हमेशा पॉलिटिशियंस को और एनजीओस को और काम करने वाले लोगों को और उनकी बेईमानियों को और उनकी ईमानदारियों को और उनकी अच्छाइयों और बुराइयों को गिना जाता है और उस पर बात की जाती है, लेकिन आइए आज हम थोड़ी देर के लिए एक छोटे से सेगमेंट में बात करें कि इन सियासतदानों की परेशानियाँ क्या हैं, इन खिदमत खल्क करने वालों की परेशानियाँ क्या हैं। ये एक नया पहलू होगा जो आमतौर पर गुफ्तगू में नहीं होता। परेशानियाँ क्या हैं, उसमें सबसे बुनियादी परेशानी जो मैं देखता हूँ मेरे नुक्ते नज़र से, असलम भाई और ज़्यादा डिटेल में बताएंगे, वो ये जैसे किसी भी सियासतदान, असलम भाई को ले लें मिसाल के तौर पर, असलम भाई अगर MLA हैं, बहुत सारा खर्चा करके MLA बने हैं और उसके बाद आज उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो एक सर्टेन अमाउंट मिलता होगा या स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से जो सर्टेन अमाउंट मिलता होगा, एक तनख्वाह की तरह जिसे कह लें, जैसे मुझे या आपको या हमारे समाज के तमाम लोगों को मिलता है, क्या वो इनकी ज़िंदगी चलाने के लिए काफ़ी है? मुझे लगता है कि बिल्कुल काफ़ी नहीं है। इनकी जो सुबह से शाम तक का खर्च है सोशल वर्क का, उसी में उठ जाता होगा मेरे ख्याल में वो, बाकी का मामला कहाँ से आए? फिर एक बात, दूसरी बात, क्या एक पॉलिटिशियन को अपना करियर बनाने या करियर ओरिएंटेड होने का हक नहीं है? असलम भाई ये ज्यादा परेशानी आप बता पाएंगे, आप बताइए प्लीज। कि दो चीजें हैं आपको मैं बताना चाहूंगा कि परेशानियां और तिजारत। अब परेशानियां जिस तरीके से, पहली बात ये है कि आपको स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से किसी भी MLA को तनख्वाह के नाम पे या रेमुनरेशन के नाम पे या भत्तों और अलाउंस के नाम पे क्या मिलता है? देखो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट अमाउंट से कह लें, जैसे महाराष्ट्र में अगर आप पकड़ेंगे तो आप देखिए कि एक 70-72 हज़ार रुपए का मंथली पैकेज मिलता है। अब आप बताइए अगर उस बेस पे अगर हम पकड़ेंगे, मैं वही कह रहा हूँ, मैं वही कह रहा हूँ, मैं एक ही 70-72 हज़ार का मातम मना लूँ थोड़ी देर। एक स्टेट का MLA जो 4-4.5 लाख लोगों की देखरेख करता है, उसके बाद इलेक्शन लड़ता है, इलेक्शन लड़के रोजमर्रा के खर्च निकालता है, एक ऑफिस लेके बैठता है, 2-4 गाड़ियां लेके चलता है, साथ में अगर गनमैन होता है तो उसको खाना खिलाना पड़ता है, उसको भी भत्ता वत्ता कुछ देना पड़ता होगा, आई डोंट नो एग्जैक्टली। तो आप 72 हज़ार रुपए में कैसे काम चलाते हैं ये बताइए। मैं आपको वही बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले मॉनिटरी इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। परेशानियाँ जो होती है ये जो एक पॉलिटिशियंस की जिस तरीके से क्रिटिसाइज हो रहे हैं आज पूरे देश भर में, जो है जिस तरीके से पॉलिटिशियन को गिराया जा रहा है कि ये अपना करियर बनाने में लगे हुए हैं, ये लोगों में ध्यान नहीं देते हैं, जो लोग ये क्रिटिसाइज करते हैं ना पैनल पे बैठ के, बड़ा आसान है, बड़ा आसान है बोलना कि भाई फलां आप जो बैठे हो और आप आए अपनी दो कलम लिखी और आधा घंटा आपने बोल दिया, ये बड़ा आसान है बोलना, लेकिन इसको लिखने में आपका जहन कितना गया, कितना देर आपको तैयारी करनी पड़ी, क्या पूछना है, जब जवाब यूं आएगा तो उसके अगेंस्ट में क्या बोलना है, उसकी तैयारी करके आपको आना पड़ता है। उसी तरीके से एक पॉलिटिशियन जो होता है उसकी तकलीफियां मैं आप थोड़ी आपको बताऊंगा। मैं ये नहीं बताता कि फिर उसमें लोग चैनल में, मैं कल एक डिबेट देख रहा था उसमें बोला था अगर आपको ये परेशानी है तो आप आए क्यों? हमारा आने का मकसद है इसमें, हम आए क्यों नहीं, हम आए आपके बोलने के हिसाब से नहीं आए, हम आए हमने ये फील्ड चुना। देखिए हम चाहते हैं तो हम तिजारत करते हैं और अपने घर में आराम से बैठते हैं, लेकिन हमारे कौम हमारे लोगों को अगर मदद करनी है, हमारे लोगों की हिफाजत करनी है या उनको तरक्की की राह ले जाना है, तो मेरे साथ उनकी तरक्की होना भी बहुत जरूरी है। और जब तक का आप एक पोजीशन पर नहीं बैठते तब तक आप लोगों को मदद नहीं कर सकते हो। आप एक समझो अपनी तिजारत के माध्यम से अगर आप 2 करोड़ रुपया कमाते हो तो समझो उसमें आप 25-50 लाख रुपया आप जो है वो लोगों को दे सकते हो, लेकिन आप एक नुमाइंदे जब बनते हो तो जो अपने लोग हैं उनकी तकलीफें उसको अगर 20 करोड़ रुपया भी लगता है तो आप सरकार से लड़के उनके लिए लगा सकते हो, उनका जरिया बन सकते हो उनको उस बेहाली से बाहर निकालने का। तकलीफें ये है कि एक पॉलिटिशियन की मुझे लगता है कि आज पर्सनल लाइफ लगभग जीरो हो जाती है। ऑफिस में आ तो जाते हैं अपनी मर्जी से, जाने का कोई टाइम नहीं, अगर इस बीच उठ के गए तो बोले देखिए हम 2 घंटे से रुके थे आप उठ के चले गए,
शादी में जाना है, 8-8, 10-10 शादियां हैं, आपको आना ही है, आप आइए प्लीज। वो नहीं चाहते हुए भी उसे उसको फुलफिल करना है, उसकी जिंदगानी जो उस तरीके से चलती है, ये सारी चीजें कभी कोई उठाता नहीं है। और इस्लाम ने दो चीजें कही, जैसे इन्होंने कहा कि पोस्टर्स बैनर्स वगैरह क्यों, दो चीजें इस्लाम ने कही है, कहीं कहा है कि छुपा के दो और कहीं कहा है कि दिखा के दो। छुपा के इसलिए दो कि अगर किसी गरीब को अगर आप मदद कर रहे हो तो उसकी शर्म महसूस ना हो, तुम्हारा नफ्स छुपा के दो। और दिखा के कहीं जगह इसलिए दिया गया है कि कहीं अच्छी इमारत बन रही है, कहीं कोई बहुत बड़ा स्कूल बन रहा है, एक मस्जिद बन रही है, कोई अच्छा चीज बन रहा है, आप दिखाओ ताकि आपको देखे और दो लोग उसमें पार्टिसिपेट करें। ये सारी चीजें हैं। और इंसान तरक्की क्यों ना करे, कोई भी पॉलिटिशियन हो, कोई भी आदमी हो, वो जरूरी थोड़ी कि 70-72 पे अपनी जिंदगी निकाले। अगर उसे कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी मिलती है और वो अपनी हलाल की कमाई को ईमानदारी से उसको आगे ले जा कहता है, उसको तरक्की करने का पूरा अधिकार है। ये थोड़ी है कि अगर वो सियासतमंद बन गया तो बस उसे आधा पेट ही खाना खाना है, या उस एरिया में अगर कुछ लोग जो है बेचारे नहीं अच्छे घर में रह पाते तो उसको भी अपना घर छोड़ के वहीं रहना है। असलम भाई, मैं आपको टोकूं यहाँ बीच में, क्यों करे वो बिजनेस, उससे आगे जा रहा हूँ, ये 72,000 को बढ़ा के उसकी जरूरत पूरा करने तक बनाओ ना। वो बिजनेस में अपना वक्त देगा, जो आदमी अपने बीवी बच्चों अपने घर को वक्त नहीं दे पा रहा सोशल वर्क में समाज के लिए काम करने में, उसका अटेंशन डाइवर्ट करके आप बिजनेस की तरफ क्यों ले जा रहे हैं। बिजनेसमैन है हमें लोग करने के लिए ना, बिजनेस करने वाले, इस 72,000 को कम से कम उस बेचारे की जरूरतें पूरी होने तक तो लेके जाओ, इतना तो हो कि वो उसे बेमान होने का मौका दे क्यों रहे हम। आइए मिराज भाई के पास आते हैं। मिराज भाई, सियासत के हवाले से अभी असलम भाई ने बताया और सोशल वर्क के एनजीओ के हवाले से, हम आमतौर पर देखते हैं कि हम सोशल वर्कर को एक वेलकम करते हैं, देखते रहिए ये बड़ा काम कर रहे हैं, कभी ये नहीं देखते कि इन काम करने के पीछे जो इनकी अपनी जरूरतें हैं वो कहाँ से पूरी हो रही हैं। अगर हमें ये मालूम हो जाए कि एक एनजीओ में काम करने वाले शख्स ने एनजीओ के अकाउंट से कुर्ता बना लिया या पैंट बना ली, फौरन हम उसके ऊपर उंगली उठाना शुरू कर देंगे। हम ये नहीं देखते कि वो घर से दफ्तर तक या दफ्तर से उस जगह तक जहाँ सोशल वर्क होना आता है तो वहाँ ऑटो भी लगता है, उसमें भी पैसे खर्च होते होंगे, या उसके घर पे पीछे उसके बच्चे बैठे हैं उनको भी जरूरत होती होगी। तो क्या ऐसा कुछ हमारे निजाम में कहीं गड़बड़ है? मैं पूछना ये चाहता हूँ कि जो ये हमारा सोशल वर्क का निज़ाम है, सियासत का निज़ाम है, इसमें कहीं कुछ गड़बड़ है क्या, जहाँ हमने कुछ नाइंसाफियाँ की हैं कुछ लोगों के साथ, सियासत करने वालों के साथ, खिदमत खल्क करने वालों के साथ, या उन लोगों के साथ जिनके साथ खिदमत खल्क हो रही है या जिनके लिए सियासत हो रही है? बड़ा वसी मौजू है ये, खराबियाँ चारों तरफ से, परेशानियाँ भी चारों तरफ से, बस मैं आदमी अपनी जिम्मेदारियों का एहसास नहीं कर पाता। कि ऐसा है, खिदमत खल्क जो है ना खालिस नेक नियति से की जानी चाहिए। खिदमत खल्क करने वाला ये ना सोचे कि उससे मेरे जेब भरेगी नहीं भरेगी, अगर ये नियत बना, हाँ एक्सपेक्टेशन नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या होता है, देखिए अब एक मुआशरा है, ये इसमें से कोई लीडर आएगा तो उसी मुआशरे से आएगा, तो उस मुआशरे में जो खराबियाँ होंगी तकरीबन सारी खराबियाँ उस लीडर में होंगी, उस टीचर में होंगी, उस डॉक्टर में होंगी, उस इंजीनियर में होंगी, उस सोशल वर्कर में होंगी। तो मुआशरा, ये मुआशरा जो है जैसा होगा कुछ 19-20 अच्छा बुरा, हम ये चाहते हैं कि लोग अपनी जिम्मेदारियों को समझें और ख़ास कर ये सोचें कि मेरे वजूद का मकसद क्या है, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में मुझे क्यों भेजा है, सिर्फ खाने कमाने, अपनी फैमिली को देखने, अपनी कम्युनिटी को देखने, या कुछ और भी मकसद है। अगर हम अपने मकसद को टारगेट कर लें तो फिर ज़रूरतों को महदूद कर लेता आदमी। कोई सोशल वर्कर जब सोशल वर्क के मैदान में आता, खिदमत खल्क के मैदान में आता, तो ये सारी प्लानिंग के साथ आता है या आना चाहिए, वो क्या प्लानिंग हो सकती है बगैर बेईमानी के? बगैर बेईमानी को सोच ले कि भाई मेरे पास 24 घंटे हैं, मुझे 7 घंटे सोना है, बाकियों घंटों में मुझे इतना काम अपने पेट अपनी फैमिली के लिए करना है, इतनी अर्निंग, इतना काम लोगों के लिए करना है, इतना इसके लिए, अगर वो निज़ामुल औकात बना ले तो मेरे ख्याल से खराबियां आने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और अभी असलम साहब ने बहुत अच्छी बात कही कि देखिए गुनाह के मौके का ना मिलना भी अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। बेशक बेशक, सच्ची बात है। आपको किसी काजल या कोयले की कोठरी में भेज दिया जाए और आपसे ये उम्मीद रखी जाए पूरी कि आप उजले कपड़े ले, एकदम उजले कपड़े ले आए, तो बड़ी अजीब बात है। लेकिन अल्लाह ताला आपको ये मौका ही नहीं दे कि आप गुनाहों के रास्ते पे जाएं, गुनाह आपके पास चल कर आए, तो इससे बड़ी नेमत अल्लाह ताला की कोई नहीं हो सकती। मैं भी अक्सर दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला वो मौके ही ना आने दे कि मेरे ईमान की आजमाइश होने लगे। कमजोर ईमान, नातमा कांधे, इसमें आजमाइश, तो हम तो होना ये चाहिए कि कोई सोशल वर्कर अगर सोशल वर्क के मैदान में आता है तो उसका अपना मैनेजमेंट कर ले कि मुझे
इतना हिस्सा अपनी फैमिली की अर्निंग के लिए देना है, यहाँ से अर्न करना है और ये देना है, इतना हिस्सा मुझे लोगों की खिदमत के लिए देना है। अगर ये करके आता है तो उसे मायूसी भी नहीं होगी, वो मसाइल में भी नहीं घिरेगा इल्ला माशाल्लाह। और फिर आजमाइशें तो अल्लाह की तरफ से आती रहती हैं, आजमाइशें से निबद आदमा होना चाहिए आदमी को, लेकिन इसलिए नहीं आना चाहिए और ये सोचकर सोशल वर्क नहीं रोक देना चाहिए कि मेरे घर का क्या होगा। घर को सामने रख के देखिए, माजी में आप चले जाइए, इस्लाम तो बहुत ज़बरदस्त, ज़ैद पटेल साहब बताएंगे कि हुजूर अकरम से लेकर सहाबा तबे ताबीन और कुरून उला इस्लाम के सुनहरे दौर तक टाइम मैनेजमेंट का जो आज हम कहते हैं ना टाइम मैनेजमेंट, उस जमाने में आप देख लीजिए टाइम मैनेजमेंट, अपना घर, अपनी फैमिली, अपना सब कुछ देखते हुए वो अल्लाह के दीन को फैलाने का काम करते थे हर सतह पर। तिजारत भी कर रहे हैं, रातों को खड़े होकर कयाम करके अल्लाह की बारगाह में रो रो कर सजदे भी कर रहे हैं और तिजारत भी कर रहे हैं, मैदान जंग में लड़ भी रहे हैं इस्लाम को गालिब करने के लिए और रातों को रो भी रहे हैं, एक्स के लिए रो रहे हैं, जेड के लिए रो रहे हैं, वाई के लिए रो रहे हैं, अपने लिए रो रहे हैं। ये कंसेप्ट हमको वापस उसी वक्त ला सकते हैं जब हम दोबारा कुरान को मजबूती से पकड़ लें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे को मजबूती से पकड़ लें, तो फिर तमाम मायूसियां। और एक बात मैं आखिर में कहना चाहूंगा कि देखिए मायूसी शैतान का सबसे बड़ा हथियार है एक मोमिन के लिए। एक मोमिन सोशल वर्क के मैदान में आता है और उसको पजीराई ना मिले, उसको काम ना हो उसका ना, तो शैतान उसमें मायूसी डाल देता है। मायूसी का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि उसकी रफ्तार में कमी आ जाती है, रफ्तार सुस्त हो जाती है, वो बद्दिल हो जाता है। बहुत अच्छी बात की आपने, बहुत हर मैदान जिंदगी के हर मैदान में मायूसी बड़ा नेगेटिव रोल अदा करती है। शैतान का हर्बा है मायूसी। मेराज भाई ने हम सबको मायूस होने से बचाए, आमीन। मेराज भाई बहुत अच्छा पैगाम दे रहे हैं आप सबको और हम सबको कि मायूसी से दुनिया का कोई भी मैदान हो उसमें बचें, अपने बच्चों को बचाएं, अपने आप को बचाएं। मायूसी कुछ भी ना करे, कम से कम आपकी रफ्तार को सुस्त जरूर कर देती है। आइए जैद भाई के पास चलते हैं। जैद भाई, ये जो सवाल मेरा मेराज भाई से था और असलम शेख साहब से था, वही आपसे भी है, लेकिन सवाल पूछने का जो मकसद है वो ये है कि एक आम आदमी या एक आम मुसलमान कह लीजिए, वो अगर ईमानदारी के साथ सोशल वर्क और सियासत करना चाहे तो वो किस तरह से अपने खानदान और अपने स्टेटस को और अपने बीवी बच्चों को कैसे फीट करे, कैसे चलाए जी, उसमें इस्लाम का नजरिया क्या है? होता ये है कि ये एक पूरा चेन रिएक्शन, हम चेन रिएक्शन के एक सेगमेंट को खाली नहीं देख सकते हैं। जरा आप इमेजिन करिए, मिसाल के तौर पर एक सामने पॉलिटिकल अचीवमेंट हासिल करने की कोशिश है ताकि अच्छा काम हो। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि बहुत सारे नियतों के लोग होते हैं, हम नियतों की बात नहीं कर रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा कि सेम काम दो आदमी करेंगे, एक के लिए अजर है, दूसरे के लिए सजा है उसी काम के लिए। तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पर एक पॉलिटिकल अचीवमेंट हासिल करने के क्या रास्ते हैं। एक रास्ता ये है कि बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करो, सोशल वर्क करो, फायदा पहुंचाओ, कंसिस्टेंट, लॉन्ग, ऑनेस्ट, ट्रस्टवर्दी रिकॉर्ड सालों साल तक बने और लोगों को फायदा हो, तो एक बात वो चीज जरूर काउंट होगी। लेकिन दूसरा एक तरीका ये होता है कि एक पैसों के डब्बे को खोल दो और पे करना शुरू करो, और इजी पेमेंट के जरिए वोट्स खरीदे भी जाते हैं, बिकते भी हैं। और हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो होते हैं उनको सिर्फ इमीडिएट प्रोपेगेंडा दिखता है आज प्रोपेगेंडा और मीडिया के जरिए, बल्कि जो मैं बिलबोर्ड्स वगैरह की बात कर रहा था उसके जरिए भी लोगों के दिमागों को कंट्रोल किया जाता है। उन्हें ऐसा लगता है कि जो चीज दिखती है वही डोमिनेंट है, जो दिखता है वो लोगों का जहन इस तरह से है एक्चुअली, क्या कर सकते हैं। तो हम ये देखते हैं कि लोगों की भी एक इमेच्योरिटी है इसमें, कि वो लोग अपने इमीडिएट को सामने देखते हैं, अपने टेम्पररी बेनिफिट को देखते हैं, अपने इमीडिएट फायदे को देखते हैं, इमीडिएट प्रोपेगेंडा को देखते हैं। कोई जगह पर कभी ऐसा होता है कि वोट बैंक पॉलिटिक्स होती है, डिविजनल पॉलिटिक्स होती है, तो लोग उसमें वो मैच्योरिटी रखते नहीं है और बाद में कंप्लेन करते हैं कि हमें ऐसे पॉलिटिशियंस क्यों मिलते हैं। तो ये चीज के अवाम भी तो जिम्मेदार है, कहीं वो लोग भी तो जिम्मेदार है, होना क्या चाहिए जी। मैं आपकी बात बीच में काट रहा हूँ, आपने बहुत खूबसूरत बात कही कि मतलब लीडर अच्छा नहीं है तो उसके लिए अवाम जिम्मेदार है, और मैं इससे इस हद तक इत्तफाक करता हूँ कि हम वो कौम है, वो कौम हो गए हैं कि जो अपने इमामों को अपने सदके खिलाते हैं, हमारे घरों से जो खाने जाते हैं उन लोगों, उन इमामों को और उन मौजिनों को जो हमें लीड कर रहे हैं, जो हमें जन्नत और दोजख की तरफ ले जाने वाली नमाजों की इमामत करते हैं, हम उन्हें अपने सदके खैरात और फितरे खिला रहे हैं। हम कैसी कौम है, हमें मुहासबा करना चाहिए। अब इसमें हम ये देखते हैं होना क्या चाहिए, ये चेन रिएक्शन को चेंज कहाँ करना होगा। तो एक आवाम के अंदर बेदारी हो, अवेयरनेस हो, मैच्योरिटी हो, सेंसिबिलिटी हो, इमीडिएट शॉर्ट टर्म गेन्स एंड बेनिफिट्स को देखने की जगह वो लॉन्ग टर्म और सिर्फ अपने पर्सनल बेनिफिट की जगह कम्युनिटी बेनिफिट्स को देखने और सोचने लगेंगे, तो फिर क्या होगा कि पॉलिटिकल लेवल पर भी चेंज होगा। अब एक तरफ इसमें ये सोच है मुसलमानों में, जब इस्लाम की आप बात करते हैं तो मुसलमानों में एक सोच ये है रुहबानियत वाली सोच, जिसके अंदर ये कहा जाता है कि कोई भी
मेजर पब्लिक फिगर को कोई हक नहीं है कि वो खुद कुछ बिजनेस करे या खुद कुछ काम करे। उसे एक तरफ तो ये कहा जाता है कि उसे बिल्कुल महरूम सी जिंदगी जीनी होगी, लेकिन ऑन दी अदर हैंड एक ऐसी बात है कि हम जानते हैं कि स्टैटिस्टिक साबित करती है कि आज हमारे पॉलिटिशियंस जो लार्जली कंट्री की, मैं जनरल बात बोल रहा हूँ, तो कोई और का सोशल सर्विस हुई या नहीं हुई तो बहुत सारे पॉलिटिशियंस की तो बहुत बड़ी सर्विस हो गई, बहुत सारे स्विस बैंक अकाउंट्स भरे पड़े हैं, बहुत सारी चीजें हैं। तो ये एक सैड रियलिटी है, ये सैड रियलिटी का हम सब हिस्सा है और हम सब जिम्मेदार हैं। तो हम ये देखते हैं कि ये पूरा एक फ्लो है जो जब तक चेंज ना हो जाए। अब ये सिनेरियो कैसे चेंज हो सकता है, तो हमें देखना होगा कि राइट टू द लास्ट मैन टिल द टॉप लीडरशिप, हमें ये चेंज को लाना होगा अपनी ज़हनियत और सोच में। और इस चीज के अंदर फिर एक बार, जैसे दुनिया के अंदर इंसानों में बुराइयां थी, कहां पर औरतों को कोई हक नहीं दिया जाता था, गुलामों के साथ जुल्म किया जाता था, उस जमाने में इस्लाम ने ही तो आके रोशनी दिखाई थी। आज के जमाने में और ये जो अंधेरा छाया हुआ है, ये जो बुराइयां स्प्रेड आउट है, अलग अलग तरफ आवाजें आती है, लेकिन इसमें भी आई बिलीव कि जो लोगों को अल्लाह ताला ने ईमान दिया है और वो लोग जिन्होंने अल्लाह अपने मालिक के साथ संबंध रिलेशन जोड़ लिया, जिनके लिए मकसद दुनिया नहीं आखिरत है, तो उन्हें इस चीज के अंदर एक रोशनी ले जानी होगी और पहुंचानी होगी दुनिया के इंसानों तक। और ये तब तक नहीं हो सकता जब तक हम उसके अंदर अल्लाह ताला के लिए खालिस करना ना शुरू करें। तो चेंज कहां से आएगा, वो लास्ट एक स्मॉल इंसान से जो हो सकता है रास्ते में कोई पड़ी हुई तकलीफ को दूर कर रहा है, और जब वो उसकी सोच होती है, तो जब वो सोच रखता है तो पॉलिटिकल तौर पर भी उसे वही सोच रखनी होगी। तो हम ये देखते हैं कि हमारे लिए बहुत जरूरी बात है कि हम सही नुमाइंदों को लाएं, और नुमाइंदे जो हैं उनकी भी एक बार बार इसलाह और करेक्शन इंप्रूवमेंट, एक दूसरे का मुहासबा जायजा आईने का काम वो हर किसी को करना है, ताकि एक बड़ा फायदा हम पहुंचाने वाले बन जाएं, हम दुनिया के इंसानों तक ये पॉलिटिकल चेंज लाने वाले भी बन जाएं। लेकिन सिस्टम में कहीं कुछ प्रॉब्लम है, जो सिस्टम के प्रॉब्लम्स इस चीज को पनपने देते हैं, और हम सबको ये सोचना होगा कि कैसे ये चीज चेंज हो सकती है। हमारे सिस्टम, हमारे निजाम में नाज़रीन प्रॉब्लम है, और उसे हमें कहीं ना कहीं दूर करना होगा। और प्रॉब्लम दूर होती है, इनकलाब आते हैं, बदलाव आते हैं, तब जब हम सबसे पहले अपने आप को बदलते हैं। जरूरत है अपने आप को बदलने की, हमारा समाज अपने आप बदल जाएगा। आइए, क्योंकि वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा है, असलम भाई एनजीओस के हवाले से और खिदमत खल्क के हवाले से आखिरी सवाल पूछूं, फिर मैं आऊंगा मुसलमान और सियासत और मुसलमानों की सियासी दिक्कतों के ऊपर। आप तीनों से एक छोटा छोटा रिएक्शन एक सवाल पे। और सवाल मेरा ये है कि ये हिंदुस्तान में मौजूद बड़े बड़े एनजीओस सियासतदानों की दुकानें नहीं बन के रह गए? हमने देखने में अक्सर ये आता है कि किसी सियासी पार्टी को कोई सियासी फायदा या नुकसान पहुंचाने के लिए अचानक कोई एक एनजीओ उठता है और कोई एक पीआईएल दायर करता है, कहीं कोई एक मुकदमा दायर करता है, प्रेस इकट्ठी करता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, और फाइनली एक बाढ़ सी आ जाती है कमेंट्स की ऑन डिफरेंट टेलीविजन चैनल्स, हम और वो एक तरफ हो जाता है, ये छेड़ के एक तरफ हो जाता है। तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि सियासतदानों की दुकानें बन के रह गए एनजीओ, जिन्हें हम खिदमत खल्क की बात करते हैं। बिल्कुल, आपका जो सवाल था बहुत दुरुस्त सवाल है, और जब मिराज भाई बोल रहे थे मैं सोच रहा था बीच में बोलूं, लेकिन मैं बोला नहीं उस वक्त, क्योंकि देखिए आप जिस तरीके से पॉलिटिशियंस जो हैं वो 100% साउंड प्रूफ नहीं है, मीडिया साउंड प्रूफ नहीं है, तो एनजीओ जो है ये एक मॉनिटरी का भाग हो चुका है। आप अगर देखेंगे कि 100 अगर एनजीओ है, तो अगर ईमानदारी से उसको एनालाइज करेंगे तो उसमें से 10 एनजीओ बड़ी ईमानदारी से आपको काम करते दिखेगी। आप पिछले 2 साल के अंदर जितने पीआईएल अगर फाइल हुए हैं उसमें आप अगर देखेंगे तो उसमें से सिर्फ 10% जेन्यून पीआईएल मिलेंगी, यानी खुद के मुफाद के लिए, जिसमें समाज का और लोगों का फायदा हो ऐसा कुछ नहीं दिखता है। इसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे लोग हैं, किसी भी सिस्टम में जैसे एक कंप्यूटर के अंदर वायरस आ जाता है ना, तो जब भी कोई नई चीज बनती है उसमें एक वायरस पहले से तैयार हो जाता है। मीडिया देख सकते हैं आप किस तरीके से 6 महीना पहले माननीय नरेंद्र मोदी को बहुत ही बहुत बड़ा शैतान बता रही थी, फिर वही मीडिया 6 महीने बाद उसको सबसे बड़ा भगवान बता रही है। यानी चौथा स्तंभ है देश का, और आगे देश को ले जाने का मीडिया एक चौथा स्तंभ है, जैसे जुडिशियरी एक स्तंभ है पॉलिटिक्स, उसी तरह मीडिया एक चौथा स्तंभ है, और उसमें अगर इस तरीके से वायरस लगा उसको भी साफ करना पड़े। इसका मतलब ये नहीं कि सारी मीडिया, आज भी कई मीडियाओं की वजह से, कई इश्यूज लेने की वजह से जो काम पॉलिटिशियन नहीं कर पाए वो मीडिया ने कर दिया। कई जजमेंट्स इस तरीके से जुडिशियरी के आए हैं जो शायद ही कभी पॉलिटिशियन कर पाता, शायद ही हम में से या जो भी बैठा हो किसी भी पार्टी का वो कर पाता, नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनको अपने वोट बैंक को संभालना है। वो ये नहीं देख रहे कि रास्ता जाम हो रहा है, वो ये नहीं देख रहे कि रास्ता खुद रहा है, वो ये नहीं देख रहे कि तबाही का ये आइटम है, या किसी मजहब या किसी रिलीजन के बारे में मैं नहीं कहूंगा, लेकिन बहुत सी चीजें जो है सफाई का माध्यम जो है ये जुडिशरी बना है। और आपने जो बात रखी है, जैद साहब ने जो रोशनी डाली है, बहुत ही किफायत मैं कह सकता हूँ, बहुत ही रीजनेबल, बहुत ही अच्छी
उन्होंने अपनी रोशनी मजहब के माध्यम से जो है सियासत में डाली, अगर उसको सही तरीके से जाहिद साहब फॉलो किया जाए तो मुझे लगता है कि एवरी पॉलिटिशियन को जो है वो इस्लाम की तरफ से रोशनी दी गई है, उसको खाली वो एक्सेप्ट करेगा तो वो खुद भी अच्छा एक इंसान बनेगा और देश को जो है अच्छी रोशनी उससे मिलेगी, देश को अच्छी रोशनी मिलेगी। जी जी बिल्कुल जरूरत है, देश को अच्छी रोशनी मिलेगी। बहुत अच्छी बात असलम भाई ने हमको बताई कि जैसे कंप्यूटर में वायरस आ जाता है, इसी तरह हमारे समाज में जो अलग अलग शोबे हैं उनमें भी वायरस आ गया है, और वो वायरस की अलग अलग शोबों में परसेंटेज अलग अलग हो सकती है, लेकिन वायरस है और वो हमारे समाज की रीढ़ को या बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुंचा रहा है। आइए मिराज सिद्दीकी साहब से पूछते हैं, मिराज भाई ये एनजीओज क्या सियासतदानों की दुकानें हैं? देखिए बिल्कुल दुकानें हैं, और जैसे कि असलम शेख साहब ने कहा कि सारे लोग ऐसे नहीं होते, लेकिन अक्सरियत हो गई। हाँ अक्सरियत हो गई। लेकिन इसी के साथ मैं, चूंकि ये अच्छा मौका है, तो मैं आपके इस चैनल के जरिए खास तौर पर हमारे हिंदुस्तान में, भारत में रहने वाले मुसलमानों को एक पैगाम देना चाहता हूँ कि लाख खराबियां सही सियासत में, बेशुमार खराबियां सही सोशल वर्क में, लेकिन आप आए मैदान में, अगर आप नहीं आगे आइएगा तो वैकुम, वो खला तो पुर होना है, वो अच्छे से पुर नहीं होगा तो बुरे से पुर होगा। क्या बात है, क्या तो बात हम तमाम अच्छे लोगों से, तमाम अच्छे लोगों से ये अपील करेंगे कि आप सियासत में आए, आप सोशल वर्क में आए, ताकि अच्छे आएंगे तो बुरों का किला कमा होगा, बुरे पाक साफ होंगे। और दूसरी सबसे बड़ी बात, खासकर मैं मुस्लिम भाइयों से कहना चाहूंगा कि आज पूरे हिंदुस्तान में एक साजिश के तहत, एक षड्यंत्र के तहत मुसलमानों की इमेज और इस्लाम की इमेज को खराब और तबाह बर्बाद करने की कोशिश मैं मेराज भाई इस पे आ रहा हूँ आपके पास। आखिरी सवाल मेरा आप लोगों से सबसे यही होगा, पहले मैं जैद भाई का रिएक्शन ले लूँ, क्या एनजीओज, मीडिया और सोशल वर्क करने वाली दूसरी तंजीमें सियासतदानों की दुकानें बन के रह गई हैं? देखिए मेरा ये मानना है कि इसका एक सर्वे तो हमारे पास मौजूद नहीं है, क्या रियल है क्या नहीं है, एक जनरल ट्रेंड हम सब देखते हैं, और बिल्कुल असलम भाई ने बिल्कुल सही बताया कि यही एक जनरल ट्रेंड है। लेकिन इस सिचुएशन में भी हम सबको ये करना चाहिए कि हम क्या सोल्यूशन का हिस्सा बन सकते हैं, कब तक आखिर में रोते रहेंगे हम सब, कब तक ये सोच नहीं अपनाएंगे कि आखिर में इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? तो हाँ, एक प्रॉब्लम एग्जिस्ट हो रहा है और ये प्रॉब्लम यहां तक पहुंच गया है, हम देखते हैं कि सोशल सर्विस के तौर पर ये चीज आम हो गई है, लेकिन यहाँ पे ये सोच की कमी है, कहाँ पे एक ऐसा शख्स है जो सिर्फ खुद के घर तक है, खुद का काम, खुद का बिजनेस, खुद की जिंदगी, बस कुछ उससे आगे नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि जब तक लोग इन्वॉल्व नहीं होंगे, इसके सोल्यूशन का हिस्सा नहीं बनेंगे, जब तक लोग वो बड़ी सोच नहीं रखेंगे, होता क्या है कि लोग इस चीज में जब आते भी है तो एक एजेंडा के साथ अक्सर आते हैं। क्यों ऐसा नहीं होता कि कोई शख्स अपने मोहल्ले, अपने कम्युनिटी, अपने बिल्डिंग, अपने सोसाइटी के हद तक एक स्टार्ट क्यों ना करें, और बड़े कॉज को, इंसानों को फायदा पहुंचाने के लिए, चाहे वो सफाई ड्राइव, क्लीनलीनेस की ड्राइव ही क्यों ना हो, चाहे वो हम देखते हैं कि बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी नीड्स है पहुंचाने की। हम ये देखते हैं कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में तो अल्लाह ताला ने खुद माले गनीमत का एक हिस्सा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी फैमिली और नीड्स और जरूरतों को पूरा करने के लिए रखा था, जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी नीड्स को पूरा करने के बाद बहुत सारे नेक काम करते थे। जब अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का जमाना आया, अब एक जिम्मेदार है वो भी उस जमाने के, हम देखते हैं वो प्योर पॉलिटिक्स थी, जो पॉलिटिक्स से बहुत पाक, क्योंकि लव्स पॉलिटिक्स आज गंदा लगने लगता है कभी कभार, क्योंकि ट्रेंड यही हो गया है। तो हम देखते हैं उनके ऊपर जब जिम्मेदारी आई, वो खलीफा है, मुसलमानों के जिम्मेदार हैं, और जब वो जाने लगे अपना कारोबार देखने के लिए, तो लोगों ने कहा कि कहाँ जा रहे हो, बोले मेरी फैमिली को कौन खिलाएगा, हाँ, क्योंकि ये परसेप्शन तो था नहीं कि यहाँ से मैं कुछ ले लूँ, वो अमानतदारी जो थी, जो ट्रस्टवर्दीनेस थी उन लोगों में। तो ऑफ कोर्स उमर रदिल्लाहु और दूसरे सहाबा ने ये बात रखी, और सहाबा इस इत्तेफाक तक पहुंचे कि कुछ एक स्टाइपेंड, कुछ एक इनकम होनी चाहिए बैतुल माल में से, जो खलीफा की एक सैलरी हो उसके अंदर, ताकि उसकी जरूरतें पूरी हो। तो हम देखते हैं कि ये एक चीज थी कि उमर रदिल्लाहु जब अपना काम करते थे और पर्सनल काम जब करना शुरू करते, तो वो अपने कैंडल को बंद कर देते थे, जो काम जो पब्लिक मनी से था, और पर्सनल काम के लिए खुद की रोशनी और उस लाइट से वो काम करते, तो ये उनकी अमानतदारी थी। तो हम देखते हैं कि इस तरह के कई सारे इंस्पायरिंग वाकयात है, यहाँ तक आके वो जब पहुंचे जेरूसलम ताकि वहां की चाबी ले, तो लोगों ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन आप ये घोड़े पे जरा सवार हो जाएंगे तो थोड़ा इंप्रेसिव लगेगा। तो ये उनकी सिंसियरिटी थी कि उन्होंने कहा कि तुम्हें लगता है मामला यहाँ से है, नहीं, मामला तो वहां से है, और आसमान की तरफ उन्होंने इशारा किया। तो यही चीज थी, यही उनका दिल का जज्बा था, यही हमारे रोल मॉडल्स है, आज के जमाने में हमें फॉलो करने की जरूरत है और इंसानों तक फायदा पहुंचाने की जरूरत है। इस वाक्य को किसी शायर ने, नाज़रीन, अपनी शायरी में बयान किया है कि उमर पा पियादा गुलाम ऊंट पर है,
उमर पापियादा, पापियादा कहते हैं पैदल चलने को, उमर पापियादा गुलाम ऊंट पर है, भरे शहर में ऐसे आओ तो जाने। तो ये किरदार सियासतदान पेश करते थे। आइए हम आखिरी सेगमेंट की तरफ चलते हैं, और हमारा लास्ट सेगमेंट ये है कि मैं आप तीनों से एक जनरल सवाल कर रहा हूँ जिसे हम बारी बारी डिस्कस करेंगे। वो ये कि हिंदुस्तान में आज के माहौल में सियासत और समाज सेवा, जिसे हम खिदमत खल्क कहते हैं, उसमें मुसलमानों की दिक्कतें क्या है? क्यों हिंदुस्तान की सियासत मुसलमान लीडरान पैदा नहीं कर पाती? क्यों मौलाना अबुल कलाम आजाद के बाद हिंदुस्तान की ये सरजमीन बांझ हो गई जो अगला मुस्लिम लीडर इतना बड़ा पैदा कर सके? क्यों हाफिज मोहम्मद इब्राहिम साहब के बाद, रफी अहमद किदवाई साहब के बाद, इस हिंदुस्तान की जमीन ने कोई ऐसा मुस्लिम लीडर, मुस्लिम नेता पैदा न कर पाई या नहीं किया जिस पर सिर्फ मुसलमान कौम ही नहीं बल्कि हिंदुस्तानी कौम, गैर मुसलमान लोग भी फख्र कर सके? ऐसा क्या कमी आ गई, क्या सबब है कि ये जरखेजी खत्म हो गई? देखिए, उस लेवल का लीडर तो आज तक का हिंदुस्तान आज़ाद होने के बाद नहीं आया। मैं आपकी इस बात से पूरी तरह से मुत्तफिक हूँ। ये वैक्यूम इसलिए नहीं भर पाया क्योंकि जब देश आज़ाद हुआ तो बहुत सा बड़ा हिस्सा जो था वो पाकिस्तान की ओर, हमारे लोग जो थे वो काफ़ी हद तक चले गए, और हमारी जो इस देश के अंदर जो संख्या है वो डेफिनेटली बहुत कम रह गई थी। तो वो जो कम्युनिटी बेस से जो लीडर उठते हैं ना, जैसे हर कम्युनिटी बेस से एक लीडर उठा था, जैसे मौलाना अबुल कलाम जी उठे थे तो माइनॉरिटी की तरफ से उठे, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर जी जो एक उठे थे तो वो एक दलित नेतृत्व से उठे थे, उसी तरीके से सिर्फ एक महात्मा गांधी जी जो उठे थे वो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी नहीं, एक देश के नेता बन के उठे थे। और 50-60 सालों के अंदर हकीकत में हम कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट नहीं कर पाए। ऐसे तो बहुत सारे लीडर्स हमने देखे हैं, बहुत सारे चीफ मिनिस्टर्स जो है वो बने हैं, लेकिन वो जो इमेज आपके जहन में है वो इमेज हम जो है बिल्कुल, मैं आपकी बात काट रहा हूं, चीफ मिनिस्टर भी कहां देख पाए? बिल्कुल, आपने देखा कि जम्मू कश्मीर को छोड़ दीजिए और क्या आंदोलन साहब को छोड़ दीजिए, उत्तर प्रदेश इतना बड़ा स्टेट है और 1947 से लेकर अब तक 65 सालों से एक चीफ मिनिस्टर के लिए तरस रहा है जिसकी सेकंड बिगेस्ट मेजोरिटी मुसलमान है। मैं किसी सरकार या किसी कौम को जिम्मेदार नहीं ठहरा, अपने आप को और अपनी कौम को जिम्मेदार ठहरा रहा हूँ कि हम में क्या कमी है, वो हम क्यों इस काबिल नहीं हो पाते या वहां तक नहीं पहुंच पाते कि जहां हमारे सामने, क्या हम अपने लीडरों पर भरोसा नहीं करते या लीडर परफॉर्म नहीं कर पाते, क्या वजह है? उतना बड़ा वैक्यूम हकीकत में अब तक हम फिल नहीं कर पाए, चाहे किसी भी पार्टी से कोई मतलब रखता हो। और आजादी के बाद, पार्टीशन के बाद, ये बात एकदम सही है और सबको माननी होगी कि मुसलमान का पॉलिटिक्स में उतना ज्यादा हैसियत नहीं बन पाए, फिर चाहे वो किसी भी स्टेट का हो। और कोशिशें हुई हैं, काफी बड़े बड़े नेता जैसे गुलाम नबी आजाद जी वगैरह एक अहम पोर्टफोलियो को संभाला है, लेकिन जो आप जो एक नेशनल लीडर की जो इमेज होनी चाहिए वो हम कर नहीं पाए, और इसको बिल्कुल मानना चाहिए। और इसमें बहुत सी रीजनिंग जो है ना वो हमारी कौम, हमारे जो वोटर्स है वो हमेशा कहीं ना कहीं वो पॉलिटिकल हिस्सों में बटे रहे और कहीं एक तरफा होके जो है, जिस तरह आजादी के बाद में सारे लोग एक तरफा होके एक लीडरशिप के नेतृत्व में थे ना, वो लीडरशिप वैक्यूम हम जो है क्रिएट नहीं कर पाए। उसी वजह से मुझे लगता है कि हमने कोई बहुत बड़ा उस लेवल का लीडर आजादी के बाद इन 60 सालों में क्रिएट नहीं कर पाए। आप इस सवाल को किस नजरिए से देखते हैं? अगर हिंदुस्तान में हम माइनोरली ऑब्जर्व करें तो हमारे जो मुस्लिम लीडरान हैं वो कभी इतना बड़ा कदी नहीं बना पाए। अगर हमने कहे कि मौलाना आजाद हिंदुस्तान के मुसलमानों के लीडर थे तो सच है, अगर हम कहें रफी अहमद किदवाई साहब हिंदुस्तान के मुसलमानों के लीडर थे तो सच है, अगर हम कहें हाफिज मोहम्मद इब्राहिम साहब या शिवारे के थे मौलाना साहब वो, या मौलाना हुसैन अहमद मदनी, यहाँ तक भी आ जाए तो बात ठीक है। उसके बाद जितने लीडरान हुए, जैसा कि असलम भाई ने कहा, गुलाम नबी आजाद, ये दूसरे लोग, ये सब इलाकों के लीडर हैं। ये भले से सेंट्रल लेवल पे काम करते हों लेकिन इनका इम्पैक्ट क्या अपने इलाकों को छोड़ के दूसरे इलाकों पे है? क्या गुलाम नबी आजाद साहब या उनके, मैं नाम नहीं लेना चाहता, आमतौर पर कोई भी लीडर मुसलमानों का क्या अपने इलाके को छोड़ के किसी दूसरे इलाके के वोटर्स पे या कौम पे कोई इम्पैक्ट रखता है? नहीं रखता, मेरा ऑब्जर्वेशन। क्यों? क्या ऐसा है, फैला हुआ सवाल है लेकिन मैं इसको थोड़ा सी कॉम्पैक्ट कर लेता हूँ कि ये जिम्मेदारी दोनों की है, पॉलिटिकल पार्टियों की भी और खुद मुसलमान कौम की भी है, लेकिन ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी ये पॉलिटिकल पार्टियों की। पहले पॉलिटिकल पार्टियां ऐसे लोगों को मौके देते थी जिनकी नीयतें साफ होती थी, और वो भी पॉलिटिकल पार्टियां भी किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए नहीं काम करती थी, वो पूरे मुल्क के लोगों और पूरे मुल्क के लिए काम करती थी। तो उनमें जिसमें सलाहियत होती थी, अगर जैद पटेल में सलाहियत है तो उनको बढ़ा दिया, किसी गणेश में सलाहियत है तो उसको बढ़ा दिया, किसी महेश में सलाहियत है तो उसको बढ़ा दिया। लेकिन आज की पार्टियां चूंकि वोट बैंक बनाने लग गई हैं तो उस तरह से उन लीडरों को डिपोर्ट करती हैं, और ऐसे लीडर्स को
जो अपनी कम्युनिटी में या आवाम के दरमियान में उनका नुमाइंदा बन के पार्टी में ना आए, बल्कि पार्टियां अब ये चाहती हैं कि हमारी नुमाइंदगी ये आदमी अपनी कम्युनिटी में करे अपने। बहुत अच्छी बात निकाली आपने, बहुत अच्छी बात कही आपने। इसी वजह से नेचुरल लीडर कोई नहीं आ रहा है। नेचुरल लीडर अच्छा हो क्या रहा, उसमें भी कोई असलम शेख साहब फुला से कोई अच्छा आदमी पैदा हुआ और उसने अच्छी मजबूत बात अपनी पार्टी में कही, अपनी सरकार में। तो सरकारों में बैठे हुए लोग, पार्टी में बैठे हुए लोग चौंक जाते हैं और असलम को साइड लाइन करना शुरू कर देंगे, तब कौम खामोश रहती है। उस वक्त कौम को मैदान में आना चाहिए कि मिस्टर एक्स ने, असलम ने कौम की भलाई के लिए, कौम के हक को लड़ने के लिए बात कही, तो पूरी कौम उसके पीछे खड़ी हो जाए, चाहे उसमें कमी ही सही। एक बार ऐसा कौम ने कर दिया कि वो साइड लाइन करने वाली पार्टियों के खिलाफ अपने लीडर के पीछे खड़ी हो जाए, तो आइंदा फिर कोई पार्टी उसको साइड लाइन करने की कोशिश नहीं करेगी और फिर अवाम में से, कम्युनिटी में से नेचुरल लीडर पैदा होंगे जो अबुल कलाम न सही लेकिन बड़ी हद तक ईमानदार और अच्छे लोग होंगे, उनके रिप्रेजेंटेटिव होंगे। रिप्रेजेंटेटिव जी हाँ। आमतौर पर परेशानी यह है कि पार्टियों का कद कौमों से बड़ा होने लगा है और पार्टियां ये चाहने लगी कि उनके लीडरान कौमों को रिप्रेजेंट करने की बजाय कौमों में उनकी पार्टियों को रिप्रेजेंट करें। एक सबसे बड़ा मसला। दूसरा सबसे बड़ा मसला ये है कि जब कोई लीडर किसी अपनी पार्टी के खिलाफ आवाज उठाता है या पार्टी में कोई हक की बात रखता है अपनी कौम की, तो कौम उसके साथ खड़ी नहीं होती, पार्टी उसको साइडलाइन कर देती है और कौम में तस्करा भी नहीं होता, जिक्र भी नहीं होता। इस तरह से अगर ये दोनों सूरत हाल बदलेगी तो यकीनन हिंदुस्तान, हिंदुस्तानी मुसलमान और हिंदुस्तानी मुस्लिम कौम अपने अंदर बड़े बड़े लीडर पैदा कर पाएगी। आइए ज़ैद भाई की तरफ चलते हैं। मेरा तो ये मानना है इस टॉपिक पर जी, पहले कि आप कहें कि एक शख्स एक अच्छा मुस्लिम होते हुए एक बेस्ट लेवल का पॉलिटिशियन बन सकता है। क्या बात। और इसमें हम ये देखते हैं कि इस्लाम तो सारे इंसानों के लिए है, इस्लाम ने सारे इंसानों के लिए केयर करना भी सिखाया। मिसाल के तौर पर अल्लाह के रसूल सासम की हदीस है, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकी दावतल मज़लूमी फ़इन्ना लैसा बैनहा व बैनल्लाहि हिजाबुन, मज़लूम की बददुआ से बचो क्योंकि उसके और अल्लाह के दरमियान में कोई आड़ नहीं होती। एक हदीस में आता है वइन काना काफिरन और एक रिवायत में आता है वइन काना फासिकन, चाहे वो कोई गैर मुस्लिम में क्यों ना हो, चाहे वो कोई बुरा काम खुद करने वाला इंसान क्यों ना हो। तो हम देखते हैं कि मज़लूम की बददुआ से बचना चाहिए और ये सारे इंसानों के लिए। इसमें फर्क नहीं किया गया कि कोई जुल्म कर रहे हो तो खाली मुस्लिम के ऊपर जुल्म करोगे तो गलत है, किसी गैर मुस्लिम के ऊपर करोगे तो कर सकते हो, बल्कि कोई भी शख्स पर जुल्म नहीं करो, यही हमें मिलता है इस्लाम की तालीम में। हम यहाँ ये देखते हैं कि पड़ोसी के ताल्लुक से जब इस्लाम ने सिखाया तो ये फर्क नहीं किया मुस्लिम पड़ोसी या गैर मुस्लिम पड़ोसी, इस्लाम ने तो यही सिखाया कि सारे इंसान आदम अल इस्लाम की औलाद में से हैं, सबके सब इंसानों में वही खून दौड़ रहा है। तो इस्लाम ने तो सब इंसान, हर इंसान के लिए केयर करना सिखाया, वो भी अल्लाह के लिए। अब हम ये जो इस माशरे में रहते हैं और जो ये खून चूसने वाला जो माशरा है जिसके अंदर पर्टिकुलर लोग अवाम का खून चूसते हैं, ये हकीकत है। अब इस चीज के अंदर हम मुस्लिम्स की ये जिम्मेदारी है कि हम अपने वो बड़े एजेंडा को, वो नैरो सोच को नहीं, आज हम देखते हैं कि कई बार जब मुस्लिम आवाज भी उठती है तो एक डिविजनल पॉलिटिक्स आती है जिसके अंदर सिर्फ मुस्लिम्स को एक बांट कर अलग करना, और जब यहाँ हम इनको बांट के अलग करते हैं तो कोई हिंदू को बांट के अलग करेगा, और वो टाइप की सोच जब आने लगती है तो उसका रिजल्ट बैड हो जाता है। हमें ये देखना है कि एक इंसानियत वाली सोच को रखते हुए एक मुस्लिम, एक प्रैक्टिसिंग मुस्लिम को अपने मुस्लिम माशरे के सपोर्ट को पाते हुए, जैसे कि बताया कि एक मुस्लिम माशरे के लिए जरूरी है कि अल्लाह ताला ने कहा है कुंतुम खैरा उम्मा, तुम बेहतरीन उम्मत हो, उखरिजत लिन्नास, तुम्हें लोगों के लिए बनाया गया है, तामरूना बिल मारूफ वतनहाउना अनिल मुनकर, तुम अच्छी बात का हुक्म देते हो, तुम बुरी चीज से रोकते हो, तुमिनूना बिल्लाह, तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, सूरह आल इमरान की 110 नंबर की आयत। तो हम ये देखते हैं कि ये माशरे का जब ये रोल है तो उन्हें अपने जिम्मेदारों को भी सपोर्ट करना चाहिए ताकि वो नेक काम कर पाए और वो जिम्मेदारों को सारे इंसानों की सोच रखते हुए सारे इंसानों की खिदमत करे। आप बताइए जरा, एक इमेजिन करते हैं एक फर्जी सिचुएशन जिसके अंदर इमेजिन करिए कि ऐसे लोग कंट्री में जगह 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 पर पाए जाने लगे सडनली, जो इंसानों के लिए केयर करते हुए, सिंसियर सर्विस करते हुए, सिंसियर खिदमत खल्क कर रहे हैं, सिंसियर सोशल सर्विस कर रहे हैं और लोगों की मदद कर रहे हैं और साथ साथ में पॉलिटिकल तौर पर भी सुधार लाना चाहते हैं इस करप्ट एनवायरनमेंट। मेरा तो ये सोच है कि इस महरूम दुनिया के अंदर जो इस तरह के जो लोग हैं, जो लोगों को एहसास भी हुआ है कि हमारे साथ जुल्म हो रहा है, हमारे राइट्स लिए जा रहे हैं, तो उस सिचुएशन के अंदर बहुत सारा सपोर्ट पैदा हो सकता है। इब्न हिब्बान में एक सही हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब कोई शख्स लोगों को खुश करने के लिए अल्लाह को नाराज करता है तो अल्लाह उस शख्स को उन्हीं के रहम करम पे छोड़ देता है, और
جب وہ لوگوں کو بھلے ہی ناراض ہو رہے ہوں اللہ کو راضی کرتا ہے تو اللہ بھی اس سے خوش ہو جاتا ہے اور لوگ بھی اس سے خوش ہو جاتے ہیں. تو یہ صحیح حدیث میں ہمیں بات ملتی ہے. تو یہاں بات یہ ہے کہ ہمارے جو بہت سارے جو ریپرزنٹیٹیوز ہوتے ہیں وہ کئی بار ایسے کام کرتے ہیں وچ آر ناٹ دیم سیلوز. وہ خود اللہ کے سامنے جو رول ہے اس کو چھوڑتے ہوئے کئی ساری چیزیں ہوتے ہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ یوز کر دیے جاتے ہیں, کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک پرٹیکولر پارٹیز کے ایجنڈاز میں انوالو ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک چیز ہے جو ہم سب کو سوچنا چاہیے. اور میں تو یہ چیز دیکھتا ہوں کہ اگر یہ ویژن ریئلائز کریں کوئی مشکل بات نہیں ہے. اور یقیناً اللہ ہی ہے جو جسے چاہتا ہے وہ حکومت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے کنٹرول دیتا ہے. اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. وہ جب سب کچھ کنٹرول رکھتے ہوئے اگر کسی کو نہیں دیا ہے وہ اس لائق ہے کہ اسے نہ ملے. اللہ تعالیٰ جانتا ہے کسے دینا ہے, اللہ چاہتا ہے کسے نہیں دینا. بہت اچھی بات, جسے نہیں ملا وہ اس لائق. مجھے کئی بار بڑا قلق ہوتا ہے, بڑا افسوس ہوتا ہے, میرا دل پریشان ہو جاتا ہے یہ سوچ کے, یہ دیکھ کے کہ مدر ٹیریسا کہ اس طرح کے کام کرنے والے جو بہت بڑے بڑے خدمت کرنے والے لوگ ہیں ان میں ہمیں کوئی اپنی قوم کا شخص نظر نہیں آتا. ہماری قوم میں مدر ٹیریسا جیسے لوگ اس دور میں کیوں پیدا نہیں ہوتے؟ جی پلیز پلیز. جس کا بہت بنیادی سوال ہے, یہ ہم سب کو سوچنا بھی ہے اور سمجھنا بھی ہے اور دنیا کو بھی سمجھنا ہے. اس میں اسلام کسی ایک پرٹیکولر نقطے کا نام نہیں ہے. اسلام ایک پورے دائرے کا نام ہے جس میں ملک, کنٹری, سوشل لائف, پرائیویٹ لائف, پڑوسی سب آتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت بعد میں جب حکمران سیلفش ہو گئے اور اسلام پہ چلنا چھوڑ دیا, خلافتیں ختم ہو گئی, اس کے بعد دھیرے دھیرے یتیم خانوں کا چلن آیا. اس سے پہلے مسلم معاشرے میں, مسلم کنٹریز میں یتیم خانوں کا کوئی چلن نہیں ہوا کرتا تھا. اس لیے کہ کنٹری, خلیفہ اس مظلوم کا, اس بیوہ کا, اس یتیم کا ذمہ دار ہوا کرتا تھا. اس کی کفالت اس کے ذمہ ہوتی تھی. والی تھا, والی تھا, بے شک بے شک کفالت اس کے. اس لیے اس طرح کا کوئی کنسپٹ اسلام کے قرون اولی میں نہیں آیا. رہی اس دور کی بات, اس دور میں دیکھیں, معاف کیجئے گا, کیا ہے نا, غالب نے کہا کہ رکھیو غالب مجھے اس تلخ نمائی پہ معاف, آج کچھ درد میرے دل میں سوا ہوتا ہے. اصل میں سوشل ورک, سائنسی ایجادات, نوبل پرائزز, یہ سب کہیں نہ کہیں سیاست کا شکار ہیں. اس میں ایمانداری مکمل طور سے کہیں بھی نہیں. مسلمانوں میں بہت سارے لوگ سوشل ورک میں آئے لیکن وہ مقام نہیں دیا گیا. میں آپ کو زندہ واضح مثال دیتا ہوں, عبدالستار ایدھی صاحب. کیا عبدالستار ایدھی اس قابل نہیں ہے؟ پوری دنیا, پورا زمانہ, ہر قوم کے لوگ اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ تعصب کا معاملہ کیا گیا, ورنہ ان کو بھی اکولی بعد میں صحیح نوبل پرائز ملنا چاہیے تھا. تو یہ معاملات ہیں, اس طرح کے بہت معاملات ہیں جو نگلیجنس کا شکار ہے. بہرحال میں آپ کے چینل کے ذریعے اپنے خاص کر مسلمان بھائیوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ یہ سب چیزیں نہ چھوڑیں. آپ اپنے ویژن کو بڑا کر دیں جس طرح کے اسلام ہے, اور آپ سوشل میدان میں آئیں, آپ پولیٹیکل میدان میں آئیں, لوگوں کی خدمت کریں, تو انشاءاللہ سمعن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی آپ کو سر کرے گا اور اس دنیا میں بھی آپ کو ذمہ داریاں دے گا, مقام دے گا, عزت دے گا, توقیر دے گا. اور سب سے بڑا جو فائدہ ہوگا, وہ جو بات بیچ میں کٹ گئی تھی کہ آج پورے دنیا میں اسلام اور مسلمانوں کی تصویر جس سازش کے تحت میڈیا بنا کر پیش کر رہا ہے, ایک بڑا طبقہ میڈیا کے, سارے میڈیا نہیں, وہ ایک دہشت گرد کی تصویر پیش کر رہا ہے. ایک دیندار آدمی, نماز پڑھنے والا, روزہ رکھنے والا, مشرہ, داڑھی رکھنے والا, صافہ باندھنے والا, ٹوپی لگانے والا, اس کی امیج ایسی بنا دی گئی ہے جیسے کسی دہشت گرد. میں آپ تمام لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سیاست میں آئیں, آپ سوشل ورک میں آئیں, آپ میڈیا میں آئیں, اور آ کر اپنے کریکٹر کے ذریعے, اپنے کردار کے ذریعے, اپنے اخلاق کے ذریعے اس ملک بھارت کی اور اس پوری دنیا کی جنتا کو یہ بتائیے کہ اسلام کی اصلی تصویر کیا ہے. جب تک کہ آپ آئیں گے نہیں آگے, تب تک کہ برے لوگ آئیں گے, اور برے لوگ آپ کو ریپرزینٹ نہیں کر سکیں گے, اسلام کو ریپرزینٹ نہیں کر سکیں گے. اچھے لوگوں کا آنا ضروری ہے, وہ ایمانداری کے ساتھ اپنا کام کر سکیں اور اسلام کی بھی نمائندگی کر سکیں. یہی آپ کے چینل کے تھرو میں سارے لوگوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں. آپ کا نہ آنا جو خلا پیدا کرے گا, وہ خلا برے لوگوں سے بھی بھر سکتا ہے, اور وہ برے لوگوں کا آنے کے ذمہ دار پھر آپ ہوں گے. آئیے اسلم شیخ صاحب کے پاس چلتے ہیں. اسلم بھائی, سوال میرا آپ سے بھی وہی ہے کہ ہم یا ہماری قوم کے لوگ خاص طور پہ ہندوستان کی سطح پہ اور عام طور پہ تمام دنیا میں مدر ٹیریسا جیسے لوگ, یا وہ لوگ جو خدمت خلق کرتے ہیں, جو بلا لحاظ مذہب و ملت لوگوں کی خدمات کرتے ہیں, پچھلے اگر ہم 100 سال کا, 70-80 سال کا جائزہ لیں,
تو ہمارے یہاں ایسے لوگ کیوں نہیں پیدا ہوتے جبکہ ہمارے مذہب کا خاصا ہے یہ؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جس طریقے سے مدر ٹیریسا نے اپنی پوری زندگی جس کام کے لیے لگا دی اور اس کام کے لیے ان کو پروتساہا گیا, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, اس میں کوئی چیلنج نہیں ہے. لیکن جس طریقے سے معراج بھائی نے بتایا, ہمارے بھی کئی ایسے این جی اوز رہے, کئی ایسے پرٹیکولر ویکتیگت رہے جنہوں نے اس لیول پہ کام کیا لیکن کہیں نہ کہیں وہ میڈیا کے سامنے آ نہیں پائے, وہ اپنے آپ کا جو کام ہے لوگوں تک بتا نہیں پائے. دیکھیے بیسیکلی مدر ٹیریسا نے اتنی زبردست طریقے سے تحریک چلا کے یہ کام کیا, اس میں لاکھ دو لاکھ چار لاکھ پانچ لاکھ دس لاکھ لوگوں تک اس کا بینیفٹ پہنچا ہوگا, لیکن پورے ورلڈ میں جو ہے اس کو صحیح طریقے سے پبلیسائز کیا, اس کو صحیح طریقے سے دکھایا گیا اور صحیح طریقے سے بتانے کی وجہ سے ایک پورا چتر جو ہے پورے ورلڈ کے سامنے کھڑا ہوا. کہیں نہ کہیں ہمارے لوگ جو ہے اس کو لیک کر گئے. ڈیفینیٹلی میں بولتا ہوں اگر آپ ڈھونڈیں گے اور بھی آپ اگر گلف میں ڈھونڈیں گے تو کئی ایسے ہمارے جو ہے عربی بھائی ہیں انہوں نے اس سے کم نہیں اس سے کئی زیادہ کام کیا ہوا ہے. وہ کچھ نام میں بھی لے کے کنٹروورسی نہیں کروں گا لیکن ڈیفینیٹلی طور سے دیکھا جائے گا تو اس سے اگر بڑھ کے نہیں کیا تو اس سے کم سطح پہ بھی کام نہیں ہوا ہے. بس یہ ہے کہ صحیح طریقے سے وہ پورٹری نہیں ہو پایا اپنے آپ کو دکھانے. رائٹ زید بھائی, جیسا کہ اسلم بھائی نے کہا اور ابھی تھوڑی دیر پہلے اسلم بھائی نے ایک بہت اچھی بات کہی تھی کہ ہم کو جہاں یہ کہا گیا کہ تم نیکی یا خدمت چھپ کے کرو, وہاں یہ بھی کہا گیا کہ دکھا کے کرو. تو کہیں مدر ٹیریسا یا اس طرح کے تمام خدمت کرنے والوں نے وہ دوسرا والا حصہ پکڑا اور دکھا کے کیا, کہیں ہم یہ پہلے والے حصے یعنی چھپا کے کرو کا شکار تو نہیں ہو گئے؟ ہمارے یہاں لوگ رہے خدمت گزاری کرتے رہے لیکن خالی چھپا کے خاموشی سے کرتے رہے. ہم موجود ہیں, میڈیا میں بھی موجود ہیں, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے. آپ نے ایدھی صاحب کی بات کی, آپ نارتھ انڈیا میں جائیے اور ایدھی کا ذکر کیجیے, کچھ پہچانتا نہیں ہے, اس قوم میں کوئی نہیں پہچانتا. کسی مسلم اسکالر سے, بچے سے, بڑے سے, نوجوان سے پوچھیے کہ یہ عیدی کون تھے, نہیں معلوم, کچھ بھی نہیں معلوم. اور ہم پتہ دینے والے لوگوں نے شاید اس پہ دھیان نہیں دیا. تو کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ خود کو چھپانے کا شکار ہو گئے؟ دیکھیے اس میں ایک بات تو یہ سمجھنا ہے, اس سے پہلے کہ ہم جواب دیکھیں, وہ یہ ہے کہ ہر انسان میں ایک بات اسے سمجھنی ہوگی کہ اس کا ریلیشن اس کے مالک سے ہے اور وہ جو ریلیشن ہے, کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کے پرٹیکولر ایجنڈاز ہوتے ہیں اور وہ ایجنڈا اس میں انوالوڈ ہوتا ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کوئی پرٹیکولر مقصد کے لیے کوئی کام کیا جاتا ہے. اسلام نے سکھایا کہ کوئی مقصد مت رکھو سوائے اللہ کی رضا کے, ایک وہ ہی مقصد ہونا چاہیے. اب ایک بات یہ, ایک طرف تو بالکل صحیح ہے کہ میڈیا کا پریزنٹیشن ہمارے پاس بہت ہی ویک ہے, ہم میڈیا میں مانے ہوئے کمزور ہیں اور نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے کئی سارے ایسے کیریکٹرز کو ہائی لائٹ کر کے لایا نہیں جا سکتا. آن دی ادر ہینڈ جب صورتحال یہ ہے تو اس میں ایک اور سلیوشن ہے. ایک سلیوشن یہ ہے کہ اچھی چیز کو اتنا زیادہ کر دو کہ اسے کوئی کہے ہی نہیں کہ یہ غلط ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی کہے کہ سب سے زیادہ بھکاری پارسی کمیونٹی میں ملتے ہیں تو اس بات کو کوئی ماننے والا ہے؟ نہیں ماننے والا ہے, کیونکہ ایک جنرلی نون بات ہے کہ ان میں تو شاید ہی کوئی ملے گا. اب اگر ہماری چیریٹی اتنی عام ہو جائے, چاہے پڑوسی ہو کوئی ہو, کوئی بھی مذہب کا کیوں نہ ہو, چاہے سوسائٹی کے لیول پر, چاہے بلڈنگ کے لیول پر, چاہے ایریا کے لیول پر, چاہے کمیونٹی کے لیول پر, ہر انسان اس کے ساتھ اس کو ہیلپ کرنے کی کوئی کوشش کی جائے اور ہر انسان یہ سوچے میں کیا کر سکتا ہوں, یہ خیر امہ کا لقب ملا ہے اس امت کو, تو اگر ہر کوئی یہ سوچے تو بہت زیادہ چھپا نہیں سکتے اس بات کو. یہ بات تو کہیں جا کر اوپن ہونی ہی ہونی ہے, لوگوں کا ایک پرسیپشن کریٹ ہونا ہی ہونا ہے. زید بھائی پروگرام جو ہے وہ اختتام کے بالکل آخری مرحلوں میں ہے. میں چاہوں گا کہ ہمارے تینوں مہمان ایک میسج ہمارے آڈینس کو دیں ہمارے ٹاپک کے حوالے سے, خدمت خلق اور سیاست کے حوالے سے. زید بھائی سے شروع کرتے ہیں. میری یہی اپیل ہے کہ آپ اور میں اور ہم سب اپنی پرسنل زندگی سے باہر نکل کر لوگوں کے لیے کیئر کریں ہر اعتبار سے اور ذرا سوچ کو بڑی کریں. دیکھیں بڑی چیز سوچتے ہیں تو ایک اجر ایسے ہی مل جاتا ہے, کر لیتے ہیں جو بھی کام سوچ رہے ہیں تو اس کا کم سے کم 10 گنا ملے گا. تو یہاں آج ہم جس زمانے اور دور میں رہتے ہیں, یہاں تقریباً 712 کروڑ سے زیادہ لوگ دنیا میں ہیں اور ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم کیسے لوگوں کی تکلیف کو دور کرنے میں کوئی ایک ذریعہ بن جائیں. تو میں آپ تمام ناظرین سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ اپنی پرسنل زندگی سے, اپنے پرسنل ریسورسز سے, اپنی پرسنل طاقت اور ایبیلیٹیز جو اللہ نے آپ کو دی ہے اس میں سے نکال کر کسی کا کوئی فائدہ کوئی بھلا کرنے کی کوشش کریں اور مقصد یہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں. اور پولیٹیکل ہو یا جو بھی اعتبار سے یہ چیزوں سے ہم اگر دور رہیں گے تو ہم بھی ذمہ دار بنتے ہیں کہ اس چیز کے اندر اچھے لوگ نہیں پہنچتے ہیں. ہمیں سوشل پرسپشن چینج کرنا چاہیے
कि जैसे पॉलिटिशियंस बहुत ही खराब लोग होते हैं, ये एक परसेप्शन लोग बना के रखे हैं, ये परसेप्शन हमें चेंज करने में जरिया बनना चाहिए, क्योंकि हम ये समझते हैं और जानते हैं कि इसके अंदर जब सिंसियर लोग आएंगे और सिंसियरली खिदमत करेंगे तो इसके अंदर वो सुधार आ सकता है जिससे सबको फायदा होगा, जिसमें सिर्फ मुस्लिम्स को फायदा होगा। हम अपना सोच के नहीं कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं हमारी कम्युनिटी के लिए ही हो, हमारे लिए भी हो, लेकिन सारे इंसानों के लिए हो। और यही मैसेज इस्लाम ने इंसानों तक पहुंचाया और यही मैसेज हमें अपनी दुनिया के और खास तौर से अपनी कंट्री के भाइयों तक पहुंचाने की जरूरत है। जज़ाकअल्लाह खैर। मेरा सिद्दीकी साहब जी, मेरा तो यही पैगाम है कि तमाम लोगों से कि सियासत में आए अच्छे लोग, जो सियासत को शजरे ममनुआ समझते हैं सियासत में आए। सोशल वर्क तो आज भी अच्छी पोजीशन में है, उसमें भी लोग आए, मीडिया में लोग आए, और अपने अखलाक से, अपने किरदार से, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं पूरी इंसानियत की भलाई के लिए काम करें, सिर्फ भारत के लिए नहीं बल्कि इस पूरी सृष्टि के लिए, इस पूरी कायनात के लिए, इस पूरी दुनिया के लिए अच्छे काम करें। आप अच्छा काम करेंगे तो इसके रिजल्ट भी अच्छे आएंगे, आप अच्छा काम नहीं करेंगे तो उसके रिजल्ट भी नहीं आएंगे। अल्लाह ताला की ये सुन्नत नहीं है कि आप अपनी हालत को बदलना ना चाहें तो अल्लाह ताला को कोई गरज नहीं पड़ेगी वो आपकी हालत को बदले। आपकी हालत को बदलने के लिए आपको मैदान में आना पड़ेगा। जब आप अपनी हालत बदल लीजिएगा तो पड़ोसी की भी बदलने के काबिल हो जाइएगा, मुल्क और इस दुनिया के भी। यही पैगाम है मेरा। मैं सबसे पहले तो मुबारकबाद दूंगा कि बहुत ही फैंटास्टिक और बहुत ही इस्लाम को जुड़ा हुआ टॉपिक के ऊपर आज हमने चर्चा की, और दोनों तरफ से जो बातें हैं वो बात को मैं रिपीट नहीं करूंगा, लेकिन मैं ये कहूंगा कि स्पेक्टेटर नहीं बनना है, आपको लीडर बनना है। और यही हमारा मजहब भी सिखाता है कि आप लोगों से सीखेंगे और उससे ज्यादा उनको सिखाने की अपने आप में वो क्वालिटी लाएंगे, और इस टॉपिक के माध्यम से जितना हो सके हमारे तमाम मुसलमान भाइयों को, खास करके जो इस व्यूअर होंगे, उनको जो है अपनी तरफ से अपनी जिंदगी में अपने दिन के अंदर एक 24 घंटे के अंदर आधा घंटा जो है वो अपने पड़ोसी के लिए, अपने एरिया वालों के लिए या अपने देश के लिए जरूर निकालना चाहिए। जो तकलीफ में है उसके लिए अगर आपने उसके कंधे पे हाथ रखने का भी काम किया तो उसको एक मलहम लगाने के बराबर हो। नाज़रीन, ये खूबसूरत तरीन टॉपिक मौजू अपने इख्तिताम को पहुंचता है। इनका जो काम है ये अहले सियासत जाने, इनका जो काम है ये अहले सियासत जाने। मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे। आइए तहिया करें, इरादा करें और अपने आप से वादा करें कि मोहब्बतें लेकर हम सियासत के मैदान में, हम खिदमत के मैदान में, हम मजहब के मैदान में अपने समाज में जाएंगे, लोगों तक जाएंगे, लोगों में मोहब्बतें बांटेंगे, लोगों को मोहब्बतें देंगे। आइए इस प्रोग्राम को इख्तिताम पजीर करते हैं। मैं अपने तीनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए आपसे इजाजत चाहता हूँ। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अपना ख्याल रखिएगा।